أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم باب نمبر 14 حضرت بایزید رحمۃ اللہ علیہ کے حالات و مناقب تعارف آپ بہت بڑے اولیاء اور مشائخ میں سے ہوئے ہیں اور ریاضت و عبادت کا ذریعہ قرب الہی حاصل ہوا احادیث بیان کرنے میں آپ کو درک حاصل تھا حضرت جنید بغدادی کا قول ہے کہ حضرت بایزید کو اولیاء میں وہی اعزاز حاصل ہے جو حضرت جبرائیل کو ملائکہ میں اور مقام توحید میں تمام بزرگوں کے انتہا آپ کی ابتدا ہے کیونکہ ابتدائی مقام میں ہی لوگ سرگرداں ہو کر رہ جاتے ہیں جیسا کہ حضرت بایزید کا قول ہے کہ اگر لوگ 200 سال تک بھی گلشن معرفت میں سرگشتہ رہیں جب کہیں جا کر اس کا ایک پھول مل سکتا ہے جو مجموعی طور پر ابتدا ہی میں مجھے مل گیا شیخ ابو سعید کا قول ہے کہ میں پورے عالم کو آپ کے اوصاف سے پر دیکھتا ہوں لیکن اس کے باوجود بھی آپ کے مراتب کو کوئی نہیں جانتا آپ کے دادا آتش پرست تھے اور والد بزرگوار کا بستام کے عظیم بزرگوں میں شمار ہوتا ہے آپ کی کرامات کا ظہور شکم مادری میں ہی ہونے لگا تھا کیونکہ آپ کی والدہ فرماتی تھیں کہ جس وقت بایزید میرے شکم میں تھا تو اگر کوئی مشتبہ غذا میرے شکم میں چلی جاتی تو اس قدر بے قلی اور بے چینی ہوتی کہ مجھے حلق میں انگلی ڈال کر نکالنا پڑتی حضرت بایزید کا قول ہے کہ راہ طریقت میں سب سے بڑی دولت وہ ہے جو مادرزاد ہو اس کے بعد چشم بینا اور اس کے بعد گوشے ہوش لیکن اگر یہ تینوں چیزیں حاصل نہ ہوں تو پھر اچانک مر جانا بہتر ہے جب آپ مکتب میں داخل ہوئے اور آپ نے سورہ لقمان کی یہ آیت پڑھی کہ ان اشکر لی والوالدین یعنی میرا شکر ادا کر اور اپنے والدین کا اس وقت اپنی والدہ سے آ کر عرض کیا کہ مجھ سے دو ہستیوں کا شکر ادا نہیں ہو سکتا لہٰذا آپ مجھے خدا سے طلب کر لیں تاکہ میں آپ کا شکر کرتا رہوں یا پھر خدا کے سپرد کر دیں تاکہ اس کے شکر میں مشغول ہو جاؤں والدہ نے فرمایا کہ میں اپنے حقوق سے دست بردار ہو کر تجھے خدا کے سپرد کرتی ہوں چنانچہ اس کے بعد آپ شام کی جانب نکل گئے اور وہیں ذکر و شغل کو جز و حیات بنا لیا اور مکمل 3 سال شام کے میدانوں اور صحراؤں میں زندگی گزار دی اس عرصہ میں یاد الہی کی وجہ سے کھانا پینا سب ترک کر دیا نہ صرف یہ بلکہ 170 مشائخ سے بھی نیاز حاصل کر کے ان کے فیوض سے سیراب ہوئے انہی مشائخ میں حضرت امام جعفر صادق بھی شامل ہیں حالات ایک مرتبہ آپ حضرت امام جعفر صادق کی خدمت میں تھے تو انہوں نے فرمایا کہ بایزید فلاں طاق میں جو کتاب رکھی ہے وہ اٹھا لاؤ آپ نے دریافت کیا کہ وہ طاق کس جگہ ہے امام جعفر نے فرمایا کہ اتنے عرصہ رہنے کے بعد بھی تم نے طاق نہیں دیکھا آپ نے عرض کیا طاق تو کیا میں نے آپ کے روبرو کبھی سر بھی نہیں اٹھایا اس وقت امام جعفر نے فرمایا اب تم مکمل ہو چکے لہذا بستام واپس چلے جاؤ ایک مقام پر آپ کسی بزرگ سے نیاز حاصل کرنے پہنچے تو جس وقت آپ ان کے نزدیک ہو گئے تو دیکھا کہ انہوں نے کعبہ کی جانب تھوک دیا یہ دیکھ کر آپ ملاقات کے بغیر واپس آ گئے اور فرمایا کہ اگر وہ بزرگ طریقت کے درجوں کو جانتا ہے تو شریعت کے منافی کام نہ کرتا آپ کے ادب کا یہ عالم تھا کہ مسجد جاتے وقت راستہ میں بھی نہ تھوکتے سفر حج میں چند قدموں کے بعد آپ نماز ادا کرتے ہوئے فرماتے کہ بیت اللہ دنیاوی بادشاہوں کا دربار نہیں جہاں انسان ایک دم پہنچ جائے اس طرح آپ پورے 12 سال میں مکہ معظمہ پہنچے لیکن حج کے بعد مدینہ منورہ تشریف نہیں لے گئے اور فرمایا کہ یہ کوئی معقول بات نہیں کہ حج کے طفیل میں مدینہ منورہ جاؤں اس کی زیارت کے لیے انشاءاللہ پھر کسی دوسرے موقع پر حاضر ہوں گا چنانچہ جب دوسرے سال مدینہ منورہ روانہ ہوئے تو صدہا افراد آپ کے ہمراہ ہو گئے لیکن آپ نے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کی اللہ تعالیٰ سے دعا کی اور ایک دن نماز فجر کے بعد آپ نے لوگوں سے کہا کہ میں تو خدا ہوں اس کے باوجود بھی لوگ میری پرستش نہیں کرتے یہ سنتے ہی لوگ آپ کو پاگل سمجھ کر کنارہ کش ہو گئے لیکن در حقیقت یہ الفاظ آپ نے لسان غیب سے فرمائے تھے ایک مرتبہ راہ میں آپ کو ایک ایسی کھوپڑی پڑی ہوئی مل گئی جس پر یہ تحریر تھا
सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला याकिलून, यानी वो गूंगे बहरे और अंधे हैं इसलिए वो अकल नहीं रखते। ये पढ़ते ही आप चीख मार कर बेहोश हो गए और होश आने के बाद इस खोपड़ी को बोसा देकर फरमाया कि ये ऐसे सूफी की है जो जिक्र इलाही में इस दर्जा सरगर्दा हो गया कि ना तो कान रहे जिससे अल्लाह ताला की बात सुने, ना जुबान जिससे इसका जिक्र कर सके और ना आंख जिससे इसका जमाल देख सके। हज़रत ज़ुल्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह ने आपके पास पैगाम भेजा कि तुम रात को सुकून और चैन के साथ नींद लेकर अहले काफिला से पीछे रह जाते हो, और आपने जवाब दिया कि पूरी रात सुकून की नींद लेने के बाद अहले काफिला से बिछड़कर जो पहले मंजिल पर पहुंच जाए वही कामिल होता है। ये सुनकर ज़ुल्नून ने कहा कि ये मर्तबा अल्लाह ताला इन्हें मुबारक फरमाए। मदीना मुनव्वरा से सफ़र में आपने अपने ऊँट पर बेहद बोझ लाद लिया, और जब लोगों ने कहा कि जानवर पर इस कदर बोझ लादना शान बुजुर्गी के खिलाफ है तो फरमाया कि पहले आप लोग गौर से देख लें कि बोझ ऊँट के ऊपर है भी या नहीं। चुनाचे जब लोगों ने गौर से देखा तो मालूम हुआ कि पूरा बार ऊँट की कमर से ऊपर था। ये देख कर सब हैरत ज़दा रह गए, तो आपने फरमाया कि मैं अपना हाल पोशीदा रखता हूँ तो दूसरों को खबर नहीं होती और ये जाहिर कर देता हूँ तो हैरतजदा रह जाते हैं। इन हालात में भला मैं तुम्हारे हमराह कैसे रह सकता हूँ। और जब ज़ियारत मदीना से फारिग हुए और वालिदा की खदमत का तसव्वुर आया तो बस्ताम के लिए रवाना हो गए, और जब अहले शहर को आपकी आमद की इत्तला मिली तो काफ़ी फासला पर आपके इस्तकबाल के लिए पहुँच गए। लेकिन इस वक्त आपको यह परेशानी हो गई कि अगर लोगों से मुलाकात करता रहूं तो याद इलाही में गफलत होगी, लिहाजा आपने इन लोगों को मुतनफ़िर करने के लिए यह तरकीब की कि रमज़ान के बावजूद दुकान से खाना खरीद कर खाना शुरू कर दिया। देखते ही तमाम अकीदतमंद वापस हो गए, और आपने फरमाया गो मैंने इजाज़त शरई पर अमल किया लेकिन लोग मुझे बुरा समझ कर मुनहरफ हो गए। जब सफ़र से वापसी में मकान के दरवाजे पर पहुंचे तो दरवाजे से कान लगाकर सुना तो वालिदा वजू करते हुए ये कह रही थी कि या अल्लाह मेरे मुसाफिर को राहत से रखना और बुज़ुर्गों से इसको खुश रख कर अच्छा बदला देना। ये सुनकर पहले तो आप रोते रहे, फिर दरवाजे पर दस्तक दी तो वालिदा ने पूछा कौन है, अर्ज़ किया कि आपका मुसाफिर। चुनाचे उन्होंने दरवाज़ा खोल कर मुलाकात करते हुए फरमाया कि तुमने इस कदर तवील सफ़र इख्तियार किया कि रोते रोते मेरी बसारत ख़त्म हो गई और गम से कमर झुक गई। आपने फरमाया कि जिस काम को मैंने बाद के लिए छोड़ा था वो पहले ही हो गया, और वो मेरी वालिदा की खुशनूदी थी, वालिदा की बरकत। आप फरमाया करते कि मुझे जितने भी मरातब हासिल हुए सब वालिदा की अतात से हासिल हुए। एक मरतबा मेरी वालिदा ने रात को पानी मांगा लेकिन इत्तफाक से इस वक्त घर में कतन पानी नहीं था, चुनाचे मैं घड़ा लेकर नहर से पानी लाया। मेरी आमद और रफ्त की ताखीर की वजह से वालिदा को फिर नींद आ गई और मैं रात भर पानी लिए खड़ा रहा, हत्ता कि शदीद सर्दी की वजह से पानी प्याले में मुंजमद हो गया। और जब वालिदा की बेदारी के बाद मैंने इन्हें पानी पेश किया तो उन्होंने फरमाया तुमने पानी रख दिया होता, इतनी देर खड़े रहने की क्या ज़रूरत थी। मैंने अर्ज़ किया कि महज इस खौफ से खड़ा रहा कि मुबादा आप कहीं बेदार होकर पानी ना पी पाएं और आपको तकलीफ पहुंचे। ये सुनकर उन्होंने मुझे दुआएं दी। इसी तरह एक रात वालिदा ने फरमाया कि दरवाजे का एक फट खोल दो, लेकिन मैं रात भर इसी परेशानी में खड़ा रहा कि ना मालूम दाहिना पट खोलूं या बायां, क्योंकि अगर इनकी मर्जी के खिलाफ गलत पट खुल गया तो हुक्म अदूली में शुमार होगा। चुनाचे इन्हीं खिदमतों की बरकत से ये मरातब मुझको हासिल हुए। रियाजत, आप फरमाया करते कि मैंने 12 साल तक नफ्स को रियाजत की भट्टी में डालकर मुजाहिदे की आग से तपाया और मलामत के हथौड़े से कूटता रहा, जिसके बाद मेरा नफ्स आयना बन गया। फिर 5 साल मुख्तलिफ किस्म की इबादत से इस पर कली चढ़ाता रहा। फिर 1 साल तक जब मैंने खुदा तमादी की नज़र से इसका मुशाहिदा किया तो इसमें तकब्बुर और खुदपसंदी का मादा मौजूद पाया। चुनाचे फिर 5 साल तक सही बसियार के बाद इसको मुसलमान बनाया, और जब इसमें खलाइक का नज़ारा किया तो सबको मुर्दा देखा और नमाज जनाजा पढ़कर इनसे इस तरह किनारा कुश हो गया जिस तरह लोग नमाज जनाजा पढ़कर कयामत तक के लिए मुर्दे से जुदा हो जाते हैं। फिर इसके बाद मुझे खुदावंद ताला तक पहुंचने का मर्तबा हासिल हो गया।
आप मस्जिद में दाखिले से कबल दरवाजे पर खड़े होकर गिरियाजारी करते रहते थे। जब वजह दरियाफ्त की गई तो फरमाया कि मैं खुद को हाइजा औरत की तरह निज तसव्वुर करते हुए रोता रहूं कि कहीं दाखिले से मस्जिद निज ना हो जाए। एक मर्तबा आप सफरे हज पर रवाना होकर चंद मंजिल पहुंचने के बाद फिर वापस आ गए और जब लोगों ने इरादा तोड़ने की वजह पूछी तो फरमाया कि रास्ते में मुझे एक हबशी मिल गया और इसने मुझे इसरार के साथ ये कहा कि खुदा को बस्ताम में छोड़कर क्यों जाता है। चुनाचे मैं वापस आ गया। हज के सफर में किसी ने पूछा कि कहाँ का कसद है, फरमाया हज का। फिर उसने पूछा कि क्या आपके पास कुछ रकम है, फरमाया 200 दिनार। इसने अर्ज किया कि मैं मुफलिस हूं और अयालदार हूं, लिहाजा ये रकम मुझको देकर 7 मर्तबा मेरा तवाफ कर लीजिए तो इसी तरह आपका हज हो जाएगा। आपने इसी के कहने पर यह अमल किया और वो रकम लेकर रुखसत हो गया। जब आपके मुरातिब में इजाफा होने लगा और आपका कलाम अवाम के जहनों से बालातर हो गया तो आपको 7 मर्तबा बस्ताम से निकाला गया और जब आपने निकालने की वजह पूछी तो कहा गया कि तुम नहायत बुरे इंसान हो। आपने फरमाया कि जिस शहर का सबसे बड़ा इंसान बायजीद हो वो शहर सबसे अच्छा है। एक शब आप इबादत खाना के छत पर पहुंचे और दीवार पकड़कर पूरी रात खामोश खड़े रहे जिसकी वजह से आपको पेशाब में खून आ गया और जब लोगों ने वजह पूछी तो फरमाया कि इसकी 2 वजूह हैं। अव्वल यह कि आज मैं खुदा की इबादत नहीं कर सका, दोम यह कि अयाम तफूलियत में मुझसे एक गुनाह सरजद हो गया था, चुनाचे इन दोनों चीज़ों से ऐसा खौफ ज़दा था कि मेरा कल्ब खून हो गया और वो खून पेशाब के रास्ते से निकला। इबादत के औकात में आपको ये खौफ लाहक रहता कि कहीं किसी की आवाज़ से मेरी इबादत में खलल वाक़े ना हो जाए, इसलिए मकान के तमाम सुराख बंद कर दिए थे। ईसा बस्तामी का कौल है कि मैं 30 साल आपके साथ रहा लेकिन कभी आपको बात करते नहीं देखा और आपकी ये आदत थी कि जानों में सर दिए रहते और जब सर उठाते तो फिर फौरन ही सर्द आह खींच कर जानों पर रख लेते। और हज़रत सहलकी फरमाते हैं कि ईसा बस्तामी ने जैसा बयान किया वो कब्ज़ की कैफियत होगी। वैसे आप हालत बस्त में लोगों से बातें करते और फैज़ भी पहुंचाते थे। कैफियत वजद, एक मर्तबा हालत वजद में आपने कह दिया सुबहानी मा आज़म शानी, यानी मैं पाक हूं और मेरी शान बहुत बड़ी है। और जब इख्तिताम वजद के बाद इरादत मंदों ने सवाल किया कि यह जुमला आपने क्यों कहा, फरमाया कि मुझे तो इल्म नहीं कि मैंने ऐसा कोई जुमला कहा हो, लेकिन आइंदा इस किस्म का जुमला मेरी ज़ुबान से निकल जाए तो मुझे कत्ल कर डालना। इसके बाद दोबारा हालत वजद में फिर आपने यही जुमला कहा जिस पर आपके मुरीदैन कत्ल कर देने पर आमादा हो गए, लेकिन पूरे मकान में इन्हें हर सिमत बायजीद ही बायजीद नज़र आए और जब उन्होंने छुरियां चलानी शुरू की तो ऐसा महसूस होता था जैसे पानी पर छुरियां चल रही हों और आपके ऊपर इसका कतन कोई असर नहीं हुआ। फिर जब कुछ वक्फा के बाद वह सूरत रफ्ता रफ्ता ख़त्म होती चली गई तो देखा कि आप मेहराब में खड़े हैं और जब मुरीदैन ने वाकया बयान किया तो फरमाया कि असल बायजीद तो मैं हूँ और जिनको तुमने देखा वो बायजीद नहीं थे। और अगर कोई मोतरज़ ये कहे कि इंसानी जिस्म इस कदर तवील कैसे हो सकता है तो जवाब ये है कि हज़रत आदम जिस वक्त दुनिया में तशरीफ लाए और तवालत की वजह से इनका सर आसमान से टकराता था और जब हुक्म इलाही से हज़रत जिब्राइल ने इनके सर पर अपना मुक्का मारा इस वक्त आपका कद छोटा हो गया। इससे मालूम हुआ कि जब इसको बड़े जिस्म को छोटा कर देने पर कुदरत है तो छोटे जिस्म को भी बड़ा कर देना इसकी कुदरत में दाखिल है। इस तरह जब तक बच्चा शेख में मादर में रहता है तो इसका वज़न बहुत हल्का होता है लेकिन विलादत होते ही वज़न में इजाफा हो जाता है, मगर इन चीज़ों को समझने के लिए मरातब की वाकफियत बहुत ज़रूरी है। एक मर्तबा आपने एक लाल रंग का सेब हाथ में लेकर फरमाया कि ये तो बहुत ही लतीफ़ है। चुनाचे इसी वक्त गैब से निदा आई कि हमारा नाम सेब के लिए इस्तेमाल करते हुए हया नहीं आती और इस जुर्म में अल्लाह ताला ने 40 दिन के लिए अपनी याद आपके कल्ब से निकाल दी, लेकिन इसके बाद आपने कसम खा ली कि अब कहीं बस्ताम का फल नहीं खाऊंगा। गलत फहमी, एक मर्तबा आपको ये तसव्वुर हो गया कि मैं बहुत बड़ा बुजुर्ग और शेख वक्त हो गया हूँ
लेकिन इसी के साथ ये ख्याल भी आया कि मेरा ये जुमला फ़ख्र तकबर का आयना है। चुनाचे फ़ौरन खुरासान का रुख किया और अचानक मंजिल पर पहुँच कर दुआ की कि ए अल्लाह, जब तक ऐसे कामिल बंदे को नहीं भेजेगा जो मुझको मेरी हकीकत से रूशनास करा सके, इस वक्त तक यहीं पड़ा रहूँगा। और जब 3 शब रोज़ इसी तरह गुजर गए तो चौथे दिन एक शख्स ऊँट पर आया जिसको आपने ठहरने का इशारा किया, लेकिन इस इशारे के साथ ऊँट के पाँव ज़मीन में धंसते चले गए। और जो इस पर सवार था उसने गुस्से के अंदाज में कहा कि क्या तुम ये चाहते हो कि मैं अपनी खुली हुई आँख बंद कर लूँ और बंद आँख खोल दूँ और बायज़ीद समेत पूरे बस्ताम को गर्क कर दूँ? ये सुनकर आपके होश उड़ गए और इससे पूछा कि तुम कौन हो और कहां से आए हो? इसने जवाब दिया कि जिस वक्त तुमने अल्लाह ताला से अहद किया था इस वक्त मैं यहां से 3000 मील दूर था और इस वक्त मैं सीधा वहीं से चला आया हूं, लिहाजा तुम्हें खबरदार करता हूं कि अपने कल्ब की निगरानी करते रहो। यह कहकर वो गायब हो गया। आप मस्जिद में 40 बरस मुकीम रहे, लेकिन इस दर्जा मोहतात थे कि मस्जिद का और मस्जिद से बाहर का लिबास जुदा जुदा होता था और इसमें सवाए मस्जिद की दीवार के आपने किसी चीज़ से टेक नहीं लगाई। आप फरमाया करते कि मैंने 40 बरस तक आम इंसानों की ग़िज़ा चखी तक नहीं, क्योंकि मेरा रिज्क कहीं और से आता था और इस दौरान अपने कल्ब की निगरानी में मसरूफ़ रहा। इसके बाद जब गौर किया तो हर सिमत बंदगी और खुदाई नज़र आई। फिर 30 साल तक खुदा की जस्तजू में गुजारे। इसके बाद खुदा को तालिब और ख़ुद को मतलूब पाया और अब 30 साल से ये कैफियत है कि जब खुदा का नाम लेना चाहता हूँ तो पहले 3 मरतबा अपनी ज़ुबान को धो लेता हूँ। हज़रत अबू मूसा ने जब आपसे सवाल किया कि खुदा की जस्तजू में सबसे ज़्यादा दुश्वार मुकाम आपको क्या नज़र आया, फरमाया कि खुदा की आनत के बगैर कल्ब को इस तरह मतवज्जो करना बहुत दुश्वार है और जब इसकी मदद शामिल हाल होती है तो फिर सही के बगैर भी कल्ब इसकी तरफ मतवज्जे हो जाता है और मुझे इस वक्त एक ख़ास कशिश सी महसूस होने लगती है। फिर रफ्ता रफ्ता अल्लाह ने वो मराता बता किए जो आप पर भी जाहिर हैं और जाहिर में भी इसकी अलामतें पाई जाती हैं। और जिस वक्त आपके ऊपर खौफ तारी होता तो पेशाब में खून आने लगता था। एक मरतबा कुछ लोग हाजिर हुए तो आपने मुराकबा से सर उठाकर फरमाया कि मैंने बहुत कोशिश की कि तुम्हें देने के लिए कोई चीज़ मिल जाए लेकिन नहीं मिल सकी। हज़रत बुतराब बख्शी का एक इरादतमंद अपनी रियाजत के एतबार से बहुत बुलंद था और आप इससे ये फरमाया करते कि हज़रत बायज़ीद की सोहबत तेरे लिए ज़्यादा सूदमंद होगी, लेकिन वो अर्ज़ करता कि मैं तो बायज़ीद के खुदा को दिन में 100 मरतबा देखता हूँ, इनसे भला मुझे क्या फ़ायदा हासिल हो सकता है? हज़रत बुतराब ने फरमाया कि अभी तक तूने अपने पैमाने के मुताबिक खुदा का दीदार किया है, लेकिन इनकी तवज्जो के बाद ऐसा दीदार होगा जिस तरह दीदार का हक है, क्योंकि अल्लाह ताला का मुख्तलिफ तरीक़ों से मुशाहिदा किया जा सकता है। इसीलिए अल्लाह ताला महशर में एक ख़ास तजल्ली तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर पर डालेगा और एक ख़ास तजल्ली पूरी मखलूक पर। यह सुनने के बाद उस मुरीद के कल्ब में हज़रत बायज़ीद का इश्तियाक़ दीदार पैदा हुआ और अपने मुर्शद के हमराह जिस वक्त आपके मकान पर पहुंचा तो आप कहीं से पानी भरने गए हुए थे और जब ये दोनों इनकी तलाश में चल दिए तो देखा कि आप एक हाथ में घड़ा और एक हाथ में पोस्तीन लटकाए चले आ रहे हैं, लेकिन इस मुरीद पर आपकी ऐसी हैबत तारी हुई कि कपकपी की वजह से ज़मीन पर गिर पड़ा और वहीं दम निकल गया। और जब हज़रत बुतराब ने कहा कि आपने एक ही नज़र में काम ख़त्म कर दिया, आपने फरमाया कि इसके अंदर कशफ का एक ख़ास मुकाम बाकी रह गया था जो इस वक्त इसको हासिल हुआ, लेकिन वो बर्दाश्त न करते हुए जाँ बहक हो गया। जिस तरह मिस्र की औरतें हुस्न यूसुफ की ताब न लाकर अपनी उंगलियाँ काट बैठती थीं। हज़रत यहया बिन मुआज़ ने जब आपको ये तहरीर किया कि आपकी ऐसे शख्स के बारे में क्या राय है जो एक जामिया जल्ली से ऐसा मस्त हो गया कि इसकी मस्ती अबद तक ख़त्म ना होने वाली है, आपने जवाब में तहरीर किया कि यहाँ एक ऐसा फ़र्द भी मौजूद है जो अजलो अबद के बहरे बेकरा को पीकर भी यही कहता है कि कुछ और मिल जाए। फिर एक मरतबा यहया बिन मुआज़ ने तहरीर किया कि मैं आपको एक राज बताना चाहता हूँ, लेकिन इस वक्त बताऊंगा जब हम दोनों शजरे तूबा के नीचे खड़े होंगे।
और कासिद को एक टिकिया रोटी देकर यह हिदायत भी कर दी कि हजरत बायजीद से कहना कि इसको खा ले कि आब जमजम से गूंध ही गई है। इसके बाद हजरत बायजीद ने लिखा कि जिस जगह खुदा को याद किया जाता है वहां जन्नत और तूबा दोनों मौजूद होते हैं, और टिकिया इसलिए वापस कर रहा हूं कि आब जमजम से गूंधने की फजीलत अपनी जगह मुस्लिम। लेकिन ये कैसे मालूम कि जो बीज बोया गया था वो कस्बे हलाल का था या कस्बे हराम का? इसलिए कि इसके कुल हलाल होने में मुझको शक है। इस जवाब के बाद यहया बिन मुआज बाद नमाज इशा बगर्ज़ मुलाकात बस्ताम पहुँचे, लेकिन यह ख्याल करके कि कहीं आपको तकलीफ़ ना हो, और किसी जगह मुकीम हो गए। और सुबह को जब आपके यहाँ हाजिर हुए तो मालूम हुआ कि आप कब्रिस्तान में हैं। चुनाचे जब हज़रत यहया कब्रिस्तान में पहुँचे तो देखा कि आप अंगूठों के बल खड़े हुए मसरूफ़ इबादत हैं, और ऐसा महसूस हुआ कि जैसे पूरी रात इसी तरह खड़े हुए गुजरी। फिर फरागत के बाद जब अच्छी तरह दिन निकल आया तो आपने ये दुआ पढ़ी कि आऊज़ु बिका अन सलक मन हाज़ल मकाम, मैं तुझसे पनाह तलब करता हूँ इस बात की कि मैं तुझसे इस मुकाम का हाल दरियाफ्त करूँ। इसके बाद हज़रत यहया ने पेश कदमी करते हुए सलाम किया और रात के वाक़ात दरियाफ्त किए तो आपने फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुझको बेश मदारिज अता करने चाहे लेकिन वो सब हिजाब के थे, इसलिए मैंने कबूल नहीं किए। फिर हज़रत यहया ने पूछा कि आपने अल्लाह ताला से मार्फत क्यों नहीं तलब की? ये सुनते ही आपने चीख कर कहा कि बस खामोश हो जाओ, इसलिए कि मुझे शर्म आती है कि मैं इस शय से वाकिफ़ हो जाऊं जिसके लिए मेरी तमन्ना ये है कि खुदा के सिवा इससे कोई वाकिफ ना हो। और ये बात सोच लो कि जहां मार्फत खुदावंदी का वजूद हो वहां मुझ जैसे गुनहगार का गुज़र कहां, क्योंकि ये खुदा की मर्ज़ी में शामिल है कि मार्फत को इसके अलावा कोई जान ना सके। फिर हज़रत यहया ने अर्ज़ किया कि आज के शब जो मरातब आपको अता हुए इनका कुछ फैज़ मुझे भी पहुँचा दीजिए। हज़रत बायजीद ने फरमाया कि अगर तुझको सिफ़ात आदम, कुद्स जिब्राइल, खलत इब्राहिम, शौक़ मूसा, पाकीज़गी ईसा और हुब मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सब ही कुछ अता कर दिए जाएं, जब भी खुश ना होना, क्योंकि ये सब हिजाबात हैं, पर सिर्फ खुदा ही को खुदा से तलब करते रहना ताकि सब कुछ हासिल हो जाए। हज़रत ज़ुल्नून ने आपकी खिदमत में एक जाय नमाज अरसाल की तो आपने ये कहकर वापस कर दी कि मुझे इसकी हाजत नहीं, अलबत्ता एक मसनद की ज़रूरत है, यानी अब ऐसा बेनियाज हो चुका हूँ कि मुझे नमाज मुआफ़ हो चुकी है। और जब उन्होंने नफीस कस्म की मसनद भिजवाई तो यह कहकर वापस कर दी कि जिसके पास अल्ताफ़ खुदावंदी की मसनद मौजूद हो उसको दुनियावी मसनद की ज़रूरत नहीं। हालांकि ये वो दौर था जबकि आप नहायत ज़ईफ़ और परेशान हाल थे, और अगर मसनद कबूल कर लेते तो जायज़ था, लेकिन अज़रुए तकवा दोनों चीज़ें वापस कर दें। आप फरमाया करते कि मैं सर्दियों की रात में गजड़ी ओढ़े हुए यखबस्ता पानी से गुसल करके सुबह तक वही भीगी हुई गजड़ी इस नीयत से ओढ़े रखी कि जुर्म में नफ्स को और भी ज़्यादा सर्दी का सामना करना पड़े, और इस दिन से यह मामूल बना लिया कि दिन में 70 मरतबा गुसल करता हूँ और हर मरतबा बेहोश हो जाता हूँ। एक मरतबा कब्रिस्तान में तशरीफ़ लाए कि एक बस्तामी नौजवान बरबत बजा रहा था तो आपने इसको देखकर लाहौल पढ़ी, और इस नौजवान ने बरबत को इतनी ज़ोर से आपके सर पर दे मारा कि आपका सर फट गया और बरबत टूट गया। लेकिन आपने घर आकर इस नौजवान को बरबत की कीमत और कुछ हलवा वगैरह भेजते हुए पैगाम दिया कि इस रकम से दूसरा बरबत खरीद लो और हलवा वगैरह खुद खाओ ताकि शिकस्ता बरबत का गम दूर हो जाए। इसके बाद इस नौजवान ने हाजिर होकर माजरत तलब की और हमेशा के लिए वो और इसका एक साथ ही तायब हो गए। एक मरतबा आप इरादतमंदों के हमरा एक तंग गली से गुजर रहे थे कि सामने से एक कुत्ता आ गया, चुनाचे आपने और मुरीदैन ने रास्ता छोड़ दिया और वो कुत्ता निकल गया। इसी वक्त किसी मुरीद ने पूछा कि जब खुदा ने इंसानों को अशरफुल मखलूकात बनाया है तो फिर आपने कुत्ते के लिए रास्ता क्यों छोड़ दिया? इससे तो ऐसा महसूस होता है कि कुत्ते को हम पर बर्तरी हासिल है, और ये बात खिलाफ़ अकल है और खिलाफ़ शरा भी। आपने जवाब दिया कि इस कुत्ते ने मुझसे सवाल किया था कि अज़ल में मुझको कुत्ता और आपको सुल्तानुल आरिफीन क्यों बनाया गया,
और इसमें मेरा क्या कसूर था और आपकी क्या फजीलत थी। चुनाचे मैंने इस ख्याल से कि अल्लाह का कितना बड़ा इनाम है कि इसने मुझे कुत्ते पर फजीलत अता कर दी, इसलिए मैंने रास्ता छोड़ दिया। फिर एक और मर्तबा राह में कुत्ता मिला तो आपने दामन समेट लिया, जिस पर कुत्ते ने अर्ज किया कि आपने दामन क्यों बचा लिया। इसलिए कि अगर मैं भीगा हुआ नहीं हूं तो मुझसे नापाकी का खतरा नहीं, और अगर भीगा हुआ होता तो आप अपने कपड़े पाक कर सकते थे। लेकिन ये तकब्बुर जिसका आपने मुजाहरा फरमाया, ये तो सात समंदरों के पानी से भी पाक नहीं हो सकता। आपने फरमाया तो सच कहता है, इसीलिए कि तेरा जाहिर निज है और मेरा बातिन, लिहाजा हम दोनों को एक साथ रहना चाहिए ताकि कुछ पाकीजगी मेरे बातिन को भी हासिल हो जाए। लेकिन कुत्ते ने कहा कि हम दोनों का साथ रहना मुमकिन नहीं, क्योंकि मैं मर्दूद हूँ और आप मकबूल बारगाह। दूसरा ये कि मैं दूसरे दिन के लिए एक हड्डी भी जमा नहीं करता और आप साल भर का गल्ला जमा कर लेते हैं। आपने फरमाया, सदहैफ, जब मैं कुत्ते के हमरा रहने के काबिल भी नहीं तो फिर खुदा का कुर्ब कैसे हासिल हो सकता है, और पाक है वो अल्लाह जो बदतरीन मखलूक की बातों से बेहतरीन मखलूक को दर्स इबरत देता है। एक शख्स 30 साल तक आपकी सोहबत में इबादत करता रहा और एक दिन आपसे अर्ज किया कि इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद भी आपकी तालीम मुझ पर असरअंदाज ना हो सकी। आपने फरमाया कि एक ही शक्ल से तेरे ऊपर असर हो सकता है, लेकिन वो तेरे लिए काबिल कबूल ना होगी। इसने अर्ज किया कि मैं आपके हर हुक्म की तामील करूंगा। आपने फरमाया कि दाढ़ी मूछ और सर के बाल मुंडा कर और एक कंबल ओढ़ कर एक थैले में अखरोट भर ले और एक ऐसी जगह जा बैठ जहां बहुत लोग तुझसे वाकिफ हों, और बच्चों से कह दे कि जो बच्चा मुझे एक थप्पड़ मारेगा इसको एक अखरोट दूंगा, बस यही तेरा वाहिद इलाज है, इसलिए कि अभी तुझे अपने नफ्स पर काबू हासिल नहीं हो सका। इसने जवाब में कहा, सुभानअल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। आपने फरमाया कि ये कलमात अगर किसी काफिर की ज़ुबान से अदा होते तो वो मुसलमान हो जाता, लेकिन तू इसलिए मुशरिक हो गया कि तूने अजमत खुदावंदी के बजाय अपनी अजमत का इजहार किया। यह सुनकर इसने अर्ज किया कि आपकी बताई हुई तरकीब मेरे लिए काबिल कबूल नहीं। आपने कहा कि ये तो मैं पहले ही कह चुका था कि तू मेरी बात पर अमल नहीं करेगा। हजरत शफीक बलखी का एक इरादतमंद सफर हज पर रवाना होते हुए हजरत बायजीद के यहाँ शर्फ नियाज के लिए हाजिर हुआ तो आपने फरमाया कि किस से बैत हो, और जब इसने अपने मुर्शद का नाम बताया तो फरमाया कि तुम्हारे मुर्शद के अकवाल व आमाल क्या हैं। इसने अर्ज किया कि इनका अमल तो यह है कि मखलूक से बेनियाज होकर मुतवक्कल अल्लाह हो गए हैं, और कौल यह है कि अगर बारिश ना होने से गल्ला पैदा ना हो और पूरी मखलूक मेरी आयाल में दाखिल हो जब भी मैं तवक्कल तर्क नहीं कर सकता। ये सुनकर हजरत बायजीद ने फरमाया कि वो तो बहुत काफिर मुशरक है, और अगर मैं परिंदा बन जाऊं जब भी इसके शहर का रुख ना करूं, लिहाजा इसको मेरा ये पैगाम पहुंचा दो कि सिर्फ दो रोटियों की खातिर तो खुदा को आजमाता है, और जब भूख लगे तो किसी से मांग कर खा लेना, तवक्कल को रुसवा ना करना, क्योंकि मुझे ये खतरा है कि कहीं तेरी वजह से तेरा शहर तबाह ना हो जाए। ये सुनकर इनका मुरीद हज का कसद तर्क करके हजरत बायजीद का पैगाम लेकर हजरत शफीक की खिदमत में पहुंचा, और जब हजरत शफीक ने इस पैगाम पर गौर किया तो महसूस हुआ कि वो ऐब वाकई इनके अंदर मौजूद है। लेकिन उन्होंने अपने मुरीद से पूछा कि हजरत बायजीद से ये क्यों नहीं पूछा कि अगर मुझ में ये खामी है तो फिर आपका क्या मर्तबा है। चुनाचे इस मुरीद ने दोबारा आपकी खिदमत में पहुँच कर यही सवाल दोहराया। आपने फरमाया, ये इसकी दूसरी बेवकूफ़ी है, लेकिन मैं जो कुछ जवाब दूंगा वो तेरे फहम से बालातर हैं, लिहाजा कागज़ पर तहरीर करके बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बायजीद कुछ भी नहीं, और कागज़ लपेट कर इसको दे दिया। इसका मफहूम यह है कि जब बायजीद कुछ नहीं तो इसके औसाफ क्या हो सकते हैं, लिहाजा इसका मर्तबा दरियाफ्त करना बेसूद है, और तवक्कुल व इखलास तो सब मखलूक की बातें हैं, तो हमारी शोहरत तो अल्लाह के इखलाक से होनी चाहिए ना के तवक्कुल से। चुनाचे जब वो मुरीद पैगाम लेकर पहुंचा तो हजरत शफीक बिल्कुल लब मर्ग थे और कागज़ पढ़कर कलमा शहादत पढ़ते हुए दुनिया से रुखसत हो गए। हजरत अहमद खिजरोया अपने 1000 मुर्शदीन के हमरा आपसे मुलाकात के लिए रवाना हुए तो इनके मुरीदैन में से एक मुरीद बहुत ही साहिब फजल व कमाल था, और इसकी कैफियत थी कि हवा में उड़ता और पानी पर चलता था।
चुनाचे जिस वक्त ये जमात बायजीद के दर दौलत पर पहुंची तो हज़रत अहमद ने मुरीदैन को यह हुक्म दिया कि जिसमें हज़रत बायजीद के दीदार की ताकत हो बस वही मेरे हमरा आए और बाकी सब लोग ठहर जाएं। लेकिन सभी ने आपके इश्तियाक दीद का इजहार किया और जब हज़रत बायजीद के घर पहुंचे तो जूते उतारने की जगह पर अपने अस्सा रख दिए और जब सब आपके सामने पहुंचे तो आपने सवाल किया कि तुम्हारा वह मुरीद कहाँ है जो सबसे अफजल तरीन है और वो बाहर क्यों खड़ा रह गया, इसको भी अंदर बुला लो। चुनाचे जब इसको भी अंदर बुला लिया गया तो आपने हज़रत अहमद से पूछा कि आप कब तक दुनिया की सैर सियाहत में मशगूल रहेंगे। उन्होंने जवाब दिया कि पानी के एक जगह ठहर जाने से बदबू पैदा होकर रंग तब्दील हो जाता है। आपने पूछा कि फिर दरिया क्यों नहीं बन जाते जिसमें ना कभी बदबू पैदा हो और ना कभी रंग तब्दील हो। इसके बाद फिर मारफत के मुतालिक कुछ दूसरी गुफ्तगू होती रही जिस पर हज़रत अहमद ने अर्ज़ किया कि आपकी बातें मेरे फहम से बालातर हैं, इन्हें ज़रा वजाहत से बयान फरमाएं ताकि मैं समझ सकूं। चुनाचे आपने इस अंदाज से गुफ्तगू फरमाई कि इनकी समझ में अच्छी तरह आ गई और जब आप खामोश हो गए तो हज़रत अहमद ने सवाल किया कि मैंने आपके मकान के सामने इबलीस को फांसी पर लटकते देखा है, वो क्या चीज़ है। हज़रत बायजीद ने फरमाया सज़ा मैंने बस्तान में आ गया और इसी की बसात में दाखिल ना होगा। वो वादा खिलाफी करते हुए एक शख्स को फरेब देने बस्तान में आ गया और इसी के समेत मैंने इसे फांसी पर लटका दिया। किसी ने सवाल किया कि आपके पास औरतों का इज्तमा क्यों रहता है और इसमें क्या राज है। फरमाया कि ये मलाइका हैं जिनको मैं इल्मी मसाइल समझाता हूँ। फिर फरमाया कि एक शब अव्वल फलक के मलाइका मेरे पास आए और कहने लगे कि हम आपके हमरा इबादत करना चाहते हैं। मैंने कहा मेरी ज़ुबान में वो ताकत नहीं जिससे मैं ज़िक्र इलाही कर सकूं, लेकिन इसके बावजूद रफ्ता रफ्ता सातों अफलाक के मलाइका मेरे पास जमा हो गए और सब ने वही ख्वाहिश जाहिर की जो फलक के अव्वल के फरिश्तों ने की थी और मैंने सबको पहले जैसा जवाब दिया। और जब उन्होंने पूछा कि ज़िक्र इलाही की ताकत आप में कब तक पैदा होगी तो मैंने कहा कि क़यामत को जब सज़ा व जज़ा ख़त्म हो जाएंगे और मैं तवाफ़ अर्श करता हुआ अल्लाह अल्लाह कह रहा हूँगा। आप फरमाया करते थे कि एक शब अचानक मेरा मकान मुनव्वर हो गया और मैंने आवाज़ देकर कहा कि अगर इबलीस की हरकत है तो मैं अपनी बुजुर्गी और बुलंद हिम्मती की वजह से इसके फरेब में नहीं आ सकता और अगर मुकर्रबीन के जानिब से ये डूल है तो मुझे खिदमत का मौका अता कीजिए ताकि मैं भी मरातबे करामत हासिल कर सकूं। एक शब आपको इबादत में लज़त महसूस नहीं हुई तो खादिम से फरमाया कि देखो घर में क्या चीज़ मौजूद है। चुनाचे अंगूर का एक खोशा निकला तो आपने फरमाया कि ये किसी को दे दो। इसके बाद आपके ऊपर अनवार की बारिश होने लगी और ज़िक्र व शुगल में लज़त महसूस होने लगी। एक यहूदी जो आपका पड़ोसी था वो कहीं सफ़र में चला गया और अफलास की वजह से इसकी बीवी चिराग तक रोशन नहीं कर सकती थी और तारीकी की वजह से इसका बच्चा तमाम रात रोता रहता था। चुनाचे आप हर रात इसके यहाँ चिराग रख आते और जिस वक्त वो यहूदी सफ़र से वापस आया तो उसकी बीवी ने तमाम वाकया सुनाया जिसको सुनकर उसने कहा यह बात किस कदर अफसोसनाक है कि इतना अजीम बुजुर्ग हमारा पड़ोसी हो और हम गुमराही में ज़िंदगी गुजार दें। चुनाचे मियाँ बीवी आपके हाथ पर मुशर्रफ बेइस्लाम हो गए। एक मर्तबा किसी आतश परस्त से मुसलमान होने की तबलीग की गई तो इसने जवाब दिया कि अगर इस्लाम इसका नाम है जो हज़रत बायजीद को हासिल है तो इसकी मुझ में ताकत नहीं और जिस तरह के तुम सब लोग मुसलमान हो तो मुझे एतमाद नहीं। एक मर्तबा आप अपने इरादतमंदों के हमरा तशरीफ़ फरमा थे तो अचानक एक मुरीद से फरमाया कि खुदा का दोस्त आ रहा है, चलकर इसका इस्तकबाल करना चाहिए। और जब सब लोग बाहर निकले तो देखा कि हज़रत इब्राहिम हरवी हैं जो खच्चर पर सवार चले आ रहे थे और हज़रत बायजीद ने इनसे कहा कि मुझे आपके इस्तकबाल का मनजानिब अल्लाह हुक्म मिला है और ये भी हुक्म है कि इस बारगाह में मैं आपको अपना शफी बना लूँ। ये सुनकर उन्होंने जवाब दिया कि अगर पहली शफात तुम्हें और आखिरी शफात मुझे अता की जाए, जब भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात के मुकाबला में इसका मर्तबा एक मुश्तखाक भी नहीं है। इसके बाद दस्तरखान बिछाया जिस पर अनवाए इकशाम के लजीज और आला खाने चुने हुए थे और आपने हज़रत इब्राहिम के हमरा खाना खाया।
लेकिन हज़रत इब्राहिम के कल्ब में ख्याल गुजरा कि हज़रत बायज़ीद जैसे शेख दौरान को ऐसे खानों से एतराज़ करना चाहिए, और हज़रत बायज़ीद को आपकी नीयत का अंदाज़ा हो गया। तो आपने खाने के बाद इनको अपने हमरा एक कोना में ले जाकर दीवार पर हाथ मारा तो एक ऐसा दरवाज़ा नमोदार हुआ जिसके सामने बहुत बड़ा दरिया ठाठें मार रहा था, और हज़रत बायज़ीद ने इनसे कहा कि चलिए हम दोनों इसमें गुस्ल करें। लेकिन उन्होंने कहा कि खुदा ने यह मर्तबा मुझे अता नहीं फरमाया। ये जवाब सुनकर आपने इनसे कहा कि जिस जौ की रोटी तुम्हारी ग़िज़ा है वो तो जौ हैं जिनको जानवर खाते हैं और लीद करते हैं, लेकिन तुम इसके बावजूद भी ये तसव्वुर करते हो कि उम्दा और लजीज खाना खाने वाला कभी अहले तकवा नहीं हो सकता। ये सुनकर हज़रत इब्राहिम हिरवी बहुत नातम हुए और माफ़ी तलब की। एक मर्तबा लोगों ने कहत से आजिज आकर आपसे दुआ की दरख्वास्त की तो आपने मुराकबा में से सर उठाकर फरमाया कि जाकर पर नालों को दुरुस्त कर लो, बारिश आने वाली है। चुनाचे कुछ ही देर में बारिश शुरू हो गई और एक दिन रात मुसलसल पानी बरसता रहा। एक दिन आपने अपने पाँव फैलाए तो एक मुरीद ने भी फैला लिए, और जब आपने समेटे तो इसने भी समेटने की कोशिश की मगर इसके पांव शल होकर रह गए, और मौत के वक्त तक यही हालत रही क्योंकि इसने मुर्शिद के पांव फैलाने को एक मामूली बात समझा था। एक शख्स जो आपकी अजमत व करामत से मुनकर था, इसने अर्ज किया कि मुझे रमूज़े खुदावंदी से आगाह फरमाएं। आपने इसकी बदबातनी को महसूस करते हुए फरमाया कि फलां पहाड़ पर मेरा एक दोस्त मुकीम है, इससे जाकर अपनी ख्वाहिश का इजहार करो। चुनाचे ये शख्स जब वहाँ पहुँचा तो देखा कि एक बहुत बड़ा मुहिब कस्म का अजदहा वहाँ बैठा हुआ है, और ये इसको देखते ही मारे खौफ के बेहोश हो गया। और जब होश में आए तो हज़रत बायज़ीद की खदमत में हाजिर हुआ और पूरा वाकया बयान किया। जब आपने फरमाया कि अजीब बात है, तुम मखलूक से इस कदर खाइफ हो गए और खालक की हैबत ने तुम्हारे कल्ब में कतन असर नहीं किया, इस बुनियाद पर मुझसे रमूज़ खुदावंदी मालूम करने आए थे। इस तरह एक अंग्रेज़ भी आपकी करामतों को देखकर कहा करता था कि ऐसी करामतें तो मैं भी पेश कर सकता हूँ, फ़र्क सिर्फ इतना है कि इनकी बातें मेरी समझ में नहीं आती। और जब एक मर्तबा वो आपकी खिदमत में हाजिर हुआ तो चूंकि आप इसकी बेहुदा बातों से वाकिफ थे इसलिए एक आह खींची कि वो गश खा कर गिर पड़ा, और तीन शब रोज़ इसी हालत में गुजर गए, हत्ता के हवाइज ज़रूरिया भी कपड़ों में ही पूरी करता रहा और इसको मुतलिक खबर नहीं हुई। फिर होश में आने के बाद जब नहा धोकर आपके सामने आया तो आपने फरमाया कि यह बात अच्छी तरह जहन नशीन कर लो कि हाथी का बोझ गधे पर नहीं डाला जा सकता। हज़रत शेख अबू सईद मेख्वारानी आपकी खिदमत में बग़र्ज़ इम्तिहान हाजिर हुए तो आपने इनकी नीयत भांप कर फरमाया कि तुम अबू सईद राई के पास चले जाओ, वो मेरा मुरीद भी है, मैंने अपनी तमाम विलायत इसी के हवाले कर दी है। चुनाचे जब वो वहाँ पहुँचे तो देखा कि वो मशगूल इबादत हैं, लिहाजा ये इंतज़ार में खड़े रहे, और फरागत इबादत के बाद जब उन्होंने पूछा कि क्या चाहते हो तो आपने अर्ज़ किया कि ताज़ा अंगूर। चुनाचे अबू सईद राई ने एक छड़ी के दो टुकड़े करके एक अपने और इनके करीब ज़मीन में दफन कर दिए, और थोड़े ही वक्फा में दोनों मुकामात से अंगूर के सरसब्ज दरख्त नमुदार होने शुरू हो गए, और देखते ही देखते इनमें अंगूर भी लग गए। फ़र्क सिर्फ ये रहा कि अबू सईद मेख्वारानी के करीब दरख्त में सयाह और अबू सईद राई के करीब दरख्त में नहायत सफ़ेद किस्म के अंगूर थे, और जब अबू सईद मेख्वारानी ने वजह दरियाफ्त की तो फरमाया कि मुझे तो सिद्क़ो यकीन का दर्जा हासिल हुआ और तुम्हें इम्तिहान मंजूर था, इसलिए अल्लाह ने दोनों दरख्तों से दोनों की कल्बी कैफियत ज़ाहिर फरमा दी। इसके बाद आपने कंबल देकर ये हिदायत कर दी कि इसको बहिफाजत रखना और कहीं गुम ना कर देना। चुनाचे वो कंबल लेकर हज करने चले गए, लेकिन कंबल इंतहाई एहतियात के बावजूद भी अरफात में गुम हो गया, और जब बस्ताम वापस आए तो देखा वही कंबल अबू सईद राई के पास मौजूद है। लोगों ने जवाब से सवाल किया कि आपका मुर्शद कौन है, फरमाया कि एक बूढ़ी औरत, इसलिए कि मैं एक मर्तबा जंगल में था कि एक बुढ़िया सर पर आटा रखे हुए मिली और मुझसे कहने लगी कि ये आटा मेरे मकान तक पहुंचा दो। इसी दौरान मुझे एक शेर नज़र आ गया
और मैंने आटा इसकी कमर पर रखकर बुढ़िया से कहा, जाओ ये तुम्हारे घर पहुंचा देगा, लेकिन तुम ये बताती जाओ कि शहर में जाकर लोगों से क्या कहोगी। बुढ़िया ने कहा कि मैं ये कहूंगी कि आज जंगल में मेरी मुलाकात एक खुदनुमा जालिम से हो गई। आपने पूछा कि मुझे खुदनुमा जालिम का खिताब क्यों दिया। बुढ़िया ने कहा कि शरीयत ने शेर को मुकल्लफ नहीं बनाया और तुम एक गैर मुकल्लफ की पुश्त पर अपना बोझ लाद रहे हो, और यह जुल्म नहीं तो फिर क्या है। और दूसरा ऐब तुम्हारे अंदर ये है कि तुम खुद लोगों पर साहिब करामत जाहिर करना चाहते हो, और इसी का नाम खुदनुमाई है। चुनाचे मैंने बुढ़िया की बात से ऐसी नसीहत इबरत हासिल की कि हमेशा के लिए ऐसी चीज़ों के अजहार से तौबा कर ली। बस इस वजह से इस बुढ़िया को अपना मुर्शद तस्लीम करता हूँ, और अब मेरी हालत यह है कि हर करामत पर मैं अल्लाह ताला की तस्दीक का तालिब हूँ, और इस तस्दीक के लिए उस दिन से एक नूर जाहिर होता है जिस पर सब्ज हरूफ में ये कलिमात तहरीर होते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, नूह नजी अल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह, मूसा कलीमुल्लाह, ईसा रूहुल्लाह अलैहि सलातुस्सलाम, जिससे अंदाज़ा हो जाता है कि पांच शहादतें मेरी करामत की शाहिद हैं। हज़रत अहमद खजरुया फरमाते हैं कि एक मर्तबा ख्वाब में जमाल खुदावंदी से मैं मुशर्रफ हुआ तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम सब तो हमसे अपनी ज़रूरियात की चीज़ें तलब करते हो, लेकिन बायज़ीद हमसे हमें मांगता है। एक मर्तबा शफीक बलखी और अबू तुराब बख्शी हज़रत बायज़ीद से मुलाकात करने पहुँचे तो आपने दस्तरखान पर खाना रखवा लिया और सब लोग शरीक तमाम हो गए, लेकिन अबू तुराब ने फरमाया कि मैं रोज़े से हूँ। ये सुनकर उनके एक मुरीद ने कहा कि अगर दावत के लिए नफल रोज़ा तोड़ दिया जाए तो रोज़ादार को रोज़ा और दावत दोनों का अजर हासिल होता है, लेकिन इस कहने के बाद भी उन्होंने इनकार कर दिया। फिर हज़रत बायज़ीद ने फरमाया, तुम लोगों को शायद मालूम नहीं कि यह शख्स बारगाह खुदावंदी से बहुत दूर है। चुनाचे चंद अयाम के बाद अबू तुराब के चोरी के जुर्म में गिरफ्तार करके हाथ काट दिए गए। जामे मस्जिद के एक कोने में हज़रत बायज़ीद ने अपना असा खड़ा कर दिया, लेकिन वो इत्तफाक से गिर पड़ा, और बूढ़े ने उठाकर फिर इसी कोने में खड़ा कर दिया। और जब आपको इसका इल्म हुआ तो उस बूढ़े के मकान पर पहुंचकर असा उठाकर रखने की तकलीफ़ पर मुआफ़ी चाही। किसी ने आपसे हया के मुतल्लक दरियाफ्त किया तो आपने ऐसे मौसर अंदाज में हया की तारीफ बयान की कि वो शख्स पानी बनकर बहना शुरू हो गया, यानी आंसू जारी हो गए। आप फरमाया करते थे कि एक मर्तबा मैं दज्जला पर पहुंचा तो पानी जोश मारता हुआ मेरे इस्तकबाल को बढ़ा, लेकिन मैंने कहा कि मुझे तेरे इस्तकबाल से शमा बराबर भी गरूर नहीं होगा, और मैं अपनी 30 साल रियाजत को तकबर करके हरगिज़ ज़ाया नहीं कर सकता, क्योंकि मैं तो करीम का तालिब हूँ ना कि करामत का। फिर फरमाया कि मैंने एक मर्तबा ये ख्याल किया कि अल्लाह ताला मुझे बीवियों के खर्च की परेशानियों से बचाए रखे, लेकिन फिर यह ख्याल आया कि यह तो सुन्नत नबवी के ख़िलाफ़ है। ये सोचकर मैंने दुआ नहीं की और इस ज़िम्मेदारी को अपने ही लिए कायम रहने दिया, और अल्लाह ताला ने इतनी सहूलत अता कर दी कि मेरे नज़दीक दीवार और औरत में कोई फ़र्क नहीं रहा। किसी इमाम के पीछे आपने नमाज पढ़ दी, और फरागत नमाज के बाद जब इमाम ने पूछा कि आपका ज़रिया मुआश क्या है तो आपने फरमाया कि पहले मैं अपनी नमाज की कज़ा कर लूँ फिर तुझे जवाब दूँगा। और जब इसने कहा कि नमाज कज़ा क्यों कर रहे हो तो फरमाया कि जो रिस्क पहुँचाने वाले ही से वाकिफ ना हो उसके पीछे नमाज दुरुस्त नहीं। आप फरमाया करते थे कि मुझसे मुलाकात करने वालों में बाज को रहमत हासिल होती है और बाज को लानत, क्योंकि जो लोग मेरी मदहोशी के आलम में मुलाकात करते हैं वो तो मेरी हालत से मुतासिर होकर गैबत के मुर्तकिब हो जाते हैं, और जो लोग इस वक्त आते हैं जब मुझ पर हक का गलबा होता है तो इनको रहमत हासिल होती है। फिर फरमाया कि काश क़यामत जल्दी आ जाए ताकि मैं जहन्नुम के करीब मुकीम हो जाऊं और मेरे क़याम की वजह से जहन्नुम सर्द पड़ जाए, ताकि अहले जहन्नुम को मेरी ज़ात से आराम व सुकून हासिल हो सके। बाज़ लोगों ने आपसे बयान किया कि हज़रत कातिम ये कहते हैं कि जो क़यामत में अहले जहन्नुम की शफात ना करे वो मेरा मुरीद नहीं। आपने फरमाया कि महशर में जहन्नुम के दरवाजे पर खड़ा होकर और अहले जहन्नुम को जन्नत में भेजने के लिए खुद को जहन्नुम में ना गिरा देगा वो मेरा मुरीद नहीं। फिर कुछ
लोगों ने पूछा कि जब आपको साहिब फजलो कमाल बनाया गया है तो आप मखलूक को सीधे रास्ते पर क्यों नहीं खींचते। फरमाया, जो खुद ही मरदूद बारगाह हुआ इसको मैं कैसे मकबूल बना सकता हूँ। एक मरतबा आप मुतफक्किर सरनगूं बैठे हुए थे कि एक बुजुर्ग तशरीफ ले आए और जब आपने सर उठाकर देखा तो इन बुजुर्ग ने पूछा कि आप फिक्रमंद क्यों हैं। ये सुनते ही आपको ऐसा जोश आया कि मिंबर से टकरा कर बेहोश हो गए, और जब होश आया तो फरमाया कि ना जाने तेरी इसमें क्या मसलहत है कि मुझ जैसे गुमान रहने वाले से अपनी मार्फत का दावा करवा दिया। एक मरतबा खुशियत इलाही से आप लर्जा बरंदाम थे कि किसी मुरीद ने सवाल कर डाला कि आपकी ये क्या हालत है। फरमाया कि जो 3 साल रियाजत नफ्स कुशी के बाद हासिल होती है वो अभी तेरे फहम से बालातर है। जिस वक्त जंगे रोम में इस्लामी लश्कर पसपा हो गया तो किसी लश्करी के मुंह से निकला कि बायजीद आनत फरमाइए, चुनाचे इस वक्त एक आग नमोदार हुई जिसके खौफ से कुफार का लश्कर फरार हो गया और मुसलमानों को फतह हासिल हो गई। किसी बुजुर्ग ने मुराकबा के बाद सवाल किया कि इस वक्त आप कहाँ थे। फरमाया कि बारगाह खुदावंदी में। इस वक्त उन्होंने कहा कि मैं भी तो वहीं था लेकिन मैंने आपको नहीं देखा। आपने फरमाया कि तेरे और अल्लाह ताला के माबैन एक हिजाब था और मैं ज़ाते बारी के बिल्कुल सामने था, इसी वजह से आप मुझे ना देख सके। फिर फरमाया कि जो शख्स इत्तबाए सुन्नत के बगैर खुद को साहिब तरीकत कहता है वो काजिब है, क्योंकि इत्तबाए शरीयत के बगैर तरीकत का हसूल मुमकिन नहीं। किसी ने अर्ज किया कि कुछ देर के लिए अगर आप खुलूस कल्ब के साथ मेरी जानिब मतवज्जे हो जाएं तो मैं कुछ अर्ज करूं। फरमाया कि मैं 30 साल से अल्लाह ताला से खलूस कल्ब का तालिब हूं लेकिन आज तक हासिल ना हो सका, लिहाजा जब मेरा कल्ब ही इखलास व सिफा से खाली है तो फिर मैं तुम्हारी तरफ कैसे मुतवज्जे हो सकता हूं। फिर फरमाया कि लोग ये तसव्वुर ना करें कि राह हक मोहरे मुनव्वर की तरह रोशन है, इसलिए कि ये एक ऐसा रास्ता है कि मैं बरसों से सुई के नाके के बराबर सुराख तलाश कर रहा हूँ मगर नहीं मिलता। जिस वक्त आपको कोई परेशानी लाहक होती तो फरमाते कि ए अल्लाह रोटी तो अता कर दे, सालन भी दे दे ताकि अच्छी तरह खा सकूं, यानी तेरी ही अता करदा परेशानी है और तू ही सब्र देने वाला है। एक मर्तबा हजरत अबू मूसा ने सवाल किया कि आपकी रातें कैसे गुजरती हैं। फरमाया कि याद इलाही में मुझे सहर और शाम का पता ही नहीं चलता। आप फरमाया करते थे कि मुझसे बजरिया इल्हाम अल्लाह ताला ने फरमाया कि इबादत और खिदमत तो बहुत है लेकिन अगर तू हमारी मुलाकात का मुतमन्नी है तो बारगाह में वो शय शफात के लिए भेज जो हमारे ख़जाने में ना हो। आपने सवाल किया कि वो कौन सी शय है। फरमाया गया अज्ज़ो इनकसारी और ज़िल्लत व गम हासिल कर, क्योंकि हमारा ख़जाना इन चीज़ों से खाली है और इनको हासिल करने वाले हमारा क़र्ब हासिल कर लेते हैं। आप फरमाया करते थे कि एक मरतबा जंगल में मेरे ऊपर मोहब्बत की बारिश हुई और पूरी ज़मीन बर्फ की तरह यख हो गई और इसमें गर्दन तक गर्क हो गया। और फिर फरमाया कि मैंने नमाज के ज़रिए इस्तकामत और रोज़े के ज़रिए सवाए भूखा रहने के और कुछ हासिल नहीं किया, और जो कुछ भी मिला वो सब फजल खुदावंदी से हासिल हुआ और अपनी सही से कुछ नहीं मिल सका। फिर फरमाया कि दो आलम की दौलत से ये बात बेहतर है कि इंसान खुदा के फजल से हटकर अपनी ज़ाती सही से कुछ भी हासिल कर सकता है, फिर भी इंसान को सही करने का हुक्म दिया गया है, इसलिए सही बहुत ज़रूरी है, लेकिन सही के बाद जो कुछ हासिल हुआ इसको महज खुदा का फजल तसव्वुर करना चाहिए। जिस वक्त आप सिफात खुदावंदी बयान फरमाते तो असली हालत में रहते, लेकिन जब ज़ात खुदावंदी के मौजू पर गुफ्तगू होती तो बेखुदी के आलम में ये कहते रहते कि मैं सर के बल आ रहा हूँ, अल्लाह मुझसे बहुत नज़दीक है। एक मर्तबा किसी मुरीद ने कहा कि मुझे इस पर हैरत होती है कि जो खुदा को जानते हुए भी इबादत नहीं करता। आपने फरमाया कि मुझे इस बंदे पर हैरत होती है जो खुदा को पहचानने के बाद इबादत करता है, यानी यह हैरत है कि खुदा को पहचान कर हैरत में कैसे रहता है। आप फरमाया करते थे कि जब मैंने पहली मर्तबा हज किया तो काबा की ज़ियारत की, और दूसरी मर्तबा काबा और साहिब काबा दोनों की ज़ियारत से मुशर्रफ हुआ, और तीसरी मर्तबा कुछ भी नज़र नहीं आया क्योंकि याद इलाही में इजाफा होता चला गया। और इसका अंदाज़ा इस वाक़े से भी लगाया जा सकता है कि किसी ने दरवाजे पर आवाज़ दी तो आपने पूछा किसकी तलाश है। जवाब मिला कि बायजीद। फरमाया कि मैं 30 साल से इसकी तलाश में हूँ लेकिन आज तक नहीं मिला।
और जिस वक्त ये वाकया हज़रत ज़ुलनून के सामने बयान किया गया तो फरमाया कि वह खासान खुदा की तरह खुदा से पैवस्ता हो गए थे। जब लोगों ने आपके मुजाहिदात से मुतालिक सवाल किया तो फरमाया कि अगर मैं आला मुजाहिदात का जिक्र करूं तो तुम्हारे फहम से बालातर है, लेकिन मामूली मुजाहिदा यह है कि एक दिन मैंने अपने नफ्स को इबादत के लिए आमादा करना चाहा तो वो मुनहरिफ हो गया, लेकिन मैंने भी इस सजा में पूरे एक साल तक इसको पानी से महरूम रखा और कहा या तो इबादत के लिए तैयार हो जाओ वरना तुझे इसी तरह प्यास से तड़पाता रहूँगा। आप इस दर्जा मुस्तगरिक रहते थे कि एक इरादतमंद जो 30 साल से आपका खादिम बना हुआ था वो जब भी सामने आता आप पूछते कि तेरा नाम क्या है। एक मर्तबा इसने अर्ज किया कि आप मेरे साथ मजाक करते हैं, जब भी सामने आता हूँ आप नाम पूछते हैं। फरमाया कि मैं मजाक नहीं करता बल्कि मेरे कल्ब और रूह में इस तरह अल्लाह का नाम जारी और सारी है कि इसके नाम के सिवा मुझे किसी का नाम याद नहीं रहता। जब लोगों ने आपसे पूछा कि आला मुरातिब आपको कैसे हासिल हुए, फरमाया कि एक मर्तबा बचपन में चांदनी रात थी और मैं शहर से बाहर निकल गया। वहाँ मुझे एक ऐसा दरबार नज़र आया कि जिसके मुकाबले में सारी दुनिया हीच मालूम होने लगी। इस वक्त मैंने खुदा से अर्ज़ किया कि ऐसा बेनज़ीर दरबार दुनिया की निगाहों से क्यों पोशीदा है। निदाए के इस दरबार में वही आ सकते हैं जो इसके काबिल हैं, क्योंकि यहाँ न अहल लोगों की रसाई मुमकिन नहीं। इस वक्त मुझे ये ख्याल आया कि मैं तमाम आलिम की शफात तलब करूं ताकि वो भी इस दरबार के काबिल बन जाएं, लेकिन इस ख्याल से खामोश हो गया कि शफात तो हुजूर अकरम ही के लिए मखसूस है। फिर निदा आई कि तूने हमारे हबीब का पास से अदब किया, इसके मुआवजे में हम तुझको वो मर्तबा अता करते हैं ताकि ताहशर तेरा नाम सुल्तानुल आरफीन बायज़ीद तमाम मखलूक की ज़ुबान पर रहे। और जिस वक्त ये वाकया हज़रत अबू नसर कसीरी के सामने पेश किया गया तो फरमाया कि दर हकीकत वो ऐसे ही मुमताज़ ज़माना हैं और जितने मुरातिब इनको अता हुए वो सब इनकी अलूहिमत की वजह से थे। आप ईशा की चार रकअत पढ़कर सलाम फेरते हुए फरमाते कि ये नमाज़ कबूल नहीं, ये कहकर फिर चार रकअत नमाज अदा करते, फिर यही फरमाते कि ये भी कबूल नहीं, हत्ता कि इसी तरह रात ख़त्म हो जाती और सुबह को अल्लाह ताला से अर्ज़ करते कि मैंने तेरी बारगाह के लायक नमाज की बहुत चाय की लेकिन महरूम रहा, क्योंकि जैसा मैं खुद हूँ वैसी ही मेरी नमाज है, लिहाजा मुझे अपने बेनमाज बंदों में शामिल कर ले। एक शख्स आपके सुबह के मामला देखने के लिए ठहर गया तो उसने देखा कि आपने अल्लाह की एक ज़रब लगाई और इतनी ज़ोर से ज़मीन पर गिर पड़े कि सर में शदीद चोट आ गई। और लोगों के सवाल पर बताया कि जब मैं अर्श खुदावंदी के नज़दीक पहुंचा और दरियाफ्त किया कि अल्लाह कहाँ है, जवाब मिला कि इसको अहले ज़मीन के शिकस्ता कलूब से तलाश कर, क्योंकि अहले आसमान भी इसको वहीं तलाश किया करते हैं। और जिस वक्त मैं मुकाम क़ुर्ब में दाखिल हो गया तो सवाल किया गया कि क्या चाहते हो, मैंने अर्ज़ किया कि जो कुछ हो वही दे दीजिए। हुक्म हुआ कि हमारी दायमे क़ुर्बत के लिए ख़ुद को फना कर दो और मैंने इसको मंजूर कर लिया। फिर मैंने अर्ज़ किया कि फैज़ व बरकत के हसूल के बग़ैर मैं यहाँ से नहीं टल सकता। फिर सवाल हुआ और क्या चाहते हो, मैंने पूरी मखलूक की मग़फ़िरत तलब की। हुक्म हुआ कि ग़ौर से देखो और जब मैंने ग़ौर से देखा सो हर मखलूक के हमरा एक शफ़ी मौजूद था, लेकिन अल्लाह की सबसे ज़्यादा नज़र करम मुझ पर थी। फिर मैंने खामोश रहने के बाद अर्ज़ किया कि इब्लीस पर भी रहम फरमा दीजिए, जवाब मिला कि वो आग है और आग के लिए आग ही मुनासिब है, लेकिन तुम आग से बचने की कोशिश करते रहो। इसके बाद अल्लाह ने मेरे सामने दो मुकाम पेश किए लेकिन मैंने इनमें से एक को भी कबूल नहीं किया। फिर सवाल हुआ कि और क्या चाहते हो, मैंने अर्ज़ किया कि बिला तलब जो कुछ मिल जाए। सही इत्तबा, जो लोग आपसे दुआ के लिए अर्ज़ करते तो आप खुदा से कहते कि मखलूक मुझे वास्ता बनाकर तुझसे मांग रही है और तू इनकी तलब से बखूबी वाकिफ है। इस तरह कहने से लोगों की मुरादें बर आतीं। एक मर्तबा कहीं तशरीफ़ ले जा रहे थे कि एक इरादतमंद आपके नक्श कदम पर कदम रख कर चलते हुए कहने लगा कि मुर्शद के नक्श पर चलना इसको कहते हैं। फिर इसी मुरीद ने इस्तदा की कि मुझे अपनी पोस्तीन का एक टुकड़ा इनायत फरमा दें ताकि मुझे भी बरकत हासिल हो सके। आपने फरमाया कि इस वक्त तक मेरी खाल भी सूदमंद नहीं जब तक मुझ जैसा
अमल ना हो। नजरे करम, आपने किसी दीवाने को यह कहते हुए सुना कि ऐ अल्लाह मेरी जानिब नजर फरमा। आपने पूछा कि तूने ऐसे कौन से आमाल नेक किए हैं जो इसकी नजर तेरी तरफ उठे। इसके बावजूद इसने जवाब दिया कि इसकी नजर मुझ पर पड़ जाएगी तो आमाल खुद ब खुद अच्छे हो जाएंगे। आपने फरमाया तू सच्चा है। एक मर्तबा मार्फत व हकीकत के मौजू पर आप कुछ फरमा रहे थे तो अपने होंठ चाटते जाते और कहते जाते हैं कि मुझसे जायद खुश नसीब कोई नहीं कि मैं खुद ही मैं भी हूँ और मैं ख्वार भी। इरशादात, आप फरमाया करते थे कि 70 जनार खोलने के बावजूद भी एक जनार मेरी कमर में बाकी रह गया और जब किसी तरह न खुल सका तो मैंने खुदा से अर्ज किया कि इसको किस तरह खोला जाए। निदाई कि ये तुम्हारे बस की बात नहीं जब तक हम न चाहें। आपने फरमाया कि मेरी अनथक कोशिशों के बावजूद भी दर हक न खुल सका और जब खुला तो मसाइब के जरिया खुला और हर तरह से मैंने इस गिराह पर चलने की सही की लेकिन सब बेसूद साबित हुई और जब कल्बी लगाव के जरिया चला तो मंजिल तक पहुंच गया। फरमाया कि मैंने मुकम्मल 30 साल अल्लाह ताला से अपनी ज़रूरियात के मुताबिक तलब किया लेकिन इसकी राह में गामजन होते ही सब कुछ भूल गया। ये तमन्ना करने लगा कि या अल्लाह तू मेरा हो जा और जो तेरी मर्जी हो वैसा कर। फरमाया कि जब मैंने अल्लाह ताला से सवाल किया कि तुझ तक रसाई की क्या सूरत है, फरमाया गया अपने नफ्स को 3 तलाकें दे दे। फरमाया कि अगर महशर में मुझे दीदार खुदावंदी से महरूम कर दिया गया तो इस कदर गिरिया करूँगा कि अहले जहन्नुम भी अपनी तकलीफ को भूल जाएंगे। फरमाया कि अगर पूरी दुनिया की सल्तनत भी मुझको दे दी जाए जब भी मैं अपनी इस आह को अफजल तसव्वुर करूंगा जो मैंने गुज़श्ता शब की है। फरमाया कि गुज़श्ता बुजुर्ग मामूली सी चीज़ों पर ही खुदा से राज़ी हो गए लेकिन मैंने राज़ी होने के बजाय खुद इस पर कुर्बान कर दिया है और मुझे वो औसाफ हासिल हो गए कि अगर इनमें से एक दाना के बराबर भी सामने आ जाए तो निज़ाम आलम बरहम हो जाए। फरमाया कि खुदा ने अपनी खुशी से अपने दीदार से मुशर्रफ फरमाया इसलिए मैं बंदा होने की हैसियत से किस तरह इसके दीदार की तमन्ना कर सकता हूँ। फरमाया कि 40 साल मैंने मखलूक को नसीहत करने में गुजारे लेकिन सब बेसूद साबित हुआ और जब रजाए खुदावंदी हुई तो मेरी नसीहत के बगैर ही लोग सीधे रास्ते पर आ गए। फरमाया कि बहुत से हिजाबात से गुजर कर जब मैंने गौर किया तो खुद को मुकाम हजबल बहर में पाया यानी ज़ात बारी में गुम हो गया जहाँ तक किसी दूसरे की रसाई मुमकिन नहीं। फरमाया कि 30 साल तक तो अल्लाह ताला मेरा आईना बना रहा लेकिन अब मैं खुद आईना बन गया हूँ इसलिए कि मैंने इसकी याद में खुद को भी इस तरह फरामोश कर दिया है। अब अल्लाह ताला मेरी ज़ुबान बन चुका है यानी मेरी ज़बान से निकलने वाले कलिमात गोया ज़ुबान खुदावंदी से अदा होते हैं और मेरा वजूद दरमियान से ख़त्म हो जाता है। फरमाया कि मुझे खुदा की बारगाह से हैरत व हैबत के अलावा कुछ ना मिल सका। फरमाया कि एक रात सुबह तक अपने कल्ब के जस्तजू करता रहा लेकिन नहीं मिला और सुबह को ये निदाए गैबी आई कि तुझे दिल से क्या गर्ज, तू हमारे सिवा किसी को तलाश न कर। फरमाया कि अल्लाह ने मुझे वो मुकाम अता किया कि कुल कायनात को अपनी उंगलियों के दरमियान देखता हूँ। फरमाया कि आरिफ का अदना मुकाम यह है कि सिफात खुदावंदी का मजहर हो। फरमाया कि अगर अल्लाह ताला मुझको जहन्नुम में झोंक दे और मैं सब्र भी कर लूँ जब भी इसकी मोहब्बत का हक अदा नहीं होता और अल्लाह ताला मुझको पूरी कायनात बख्श दे और जब भी इसकी रहमत के मुकाबला में कलील है। फरमाया कि आरिफ कामिल वही है जो आतिश मोहब्बत में चलता है। फरमाया कि जब तर्क दुनिया के बाद हुब्बे इलाही इख्तियार की तो अपनी ज़ात को भी दुश्मन तसव्वुर करने लगा और जब मैंने इन हिजाबात को उठा दिया जो मेरे और खुदा के माबैन थे तो इसने मुझे अपने कर्म से नवाज दिया। फरमाया कि खुदा के बहुत से बंदे ऐसे भी हैं जो दीदार इलाही के मुकाबले में जन्नत को भी अच्छा नहीं समझते। फरमाया कि आरिफ सादिक वही है जो ख्वाहिशात को तर्क करके खुदा की पसंदीदगी को मलहूज रखे। बाज़ लोगों ने पूछा कि क्या अल्लाह ताला बंदों को अपनी मर्जी से जन्नत में दाखिल नहीं करता। फरमाया कि यकीनन अपनी मर्जी से ही दाखिल करता है लेकिन जिसको अपनी मर्जी से आला वर्फा बना दे इसको जन्नत की क्या ख्वाहिश। फरमाया एक दाना मार्फत में जो लज्जत है वो जन्नत की नेमतों में कहा। फरमाया कि खुदा की याद में फना हो जाना जिंदा जावेद हो जाना है। फरमाया कि ज़हदो सालह को ऐसी हवा की तरह तसव्वुर करो जो तुम्हारे ऊपर चल रही है।
फरमाया कि ज़ेबाइश जन्नत गो खुदारास लोगों ही से है, लेकिन वो इसको एक बार तसव्वुर करते हैं। फरमाया कि दुनिया अहले दुनिया के लिए गुरूर ही गुरूर और आखिरत अहले आखिरत के लिए सुरूर ही सुरूर। और जब खुदावंदी आरफीन के लिए नूर ही नूर है और आरफ की रियाजत यह है कि वह अपने नफ्स का निगरान रहे, और आरफ की शनाख्त यह है कि जो खामोशी के साथ मखलूक से किनारा कश रहे। फरमाया कि खुदा का तालिब आखिरत की जानब भी मतवज्जो नहीं होता, और खुदा से मोहब्बत करने वाला अपनी मोहब्बत की बिना पर खुदा ही की तरह यकता हो जाता है। फरमाया कि महशर में अहले जन्नत के सामने कुछ सूरतें पेश की जाएंगी, और जो किसी सूरत को अपना लेगा वो दीदारे इलाही से महरूम हो जाएगा। यही मुनासिब है कि बंदा खुद को हीज समझते हुए कभी अपने इल्म अमल की ज्यादती पर नाजाना हो, क्योंकि जिस वक्त बंदा खुद को हीज तसव्वुर ना करे वासिल अल्लाह नहीं हो सकता, क्योंकि खुदा के सिफ्त का इसी वक्त मुजाहिरा हो सकता है जब ये मुकाम इसको हासिल हो जाए। फरमाया कि इल्म खबर ऐसे फ़र्द से सीखो और सुनो जो इल्म से मालूम तक और ख़बर से मुखबर तक रसाई हासिल कर चुका हो, और जो एजाज़ दुनियावी के लिए इल्म हासिल करे इसकी सोहबत से किनारा कश रहो, इसलिए कि इसका इल्म खुद इसके लिए सूदमंद नहीं। फरमाया कि खुदा शनास खुदा को ज़रूर दोस्त रखता है, क्योंकि मोहब्बत के बगैर मार्फत बेमानी है। फरमाया कि ये एक कुलिया है कि जब तक नदी नाले बहते रहते हैं इस वक्त तक इनमें शोर होता है, और जब दरिया में मिल जाते हैं तो तमाम शोर ख़त्म हो जाता है। फिर फरमाया कि खुदा के कुछ बंदे ऐसे भी हैं कि अगर एक लम्हा के लिए भी महजूब हो जाएं तो परस्तश तर्क कर दें, यानी महजूब हो जाने से वो कतन नाबूद हो जाते हैं, और नाबूद होने के बाद इबादत नहीं कर सकते। फरमाया कि आरिफ वो है जो मुल्क को दौलत मायूब तसव्वुर करता हो, लेकिन इसकी इबादत का सिला सवाए खुदा के किसी को मालूम नहीं। फरमाया कि खुदा दोस्त लोगों की नज़र में जन्नत भी कोई हकीकत नहीं रखती, वो अहले मोहब्बत हिजर में मुबतला रहते हैं, लेकिन इनकी हालत इन बंदों की तरह होती है जो हर हाल में मतलूब के तालिब रहते हैं। जिस तरह आशिक को इश्क और तालिब को मतलूब के सिवा और कुछ तलब करना मुनासिब नहीं। फरमाया कि खुदा ने जिनके कलूब को बार मोहब्बत उठाने के काबिल तसव्वुर नहीं किया इनको इबादत की तरफ लगा दिया, क्योंकि मार्फत इलाही का बार सिवाय इबादत आरिफ के और कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। अगर मखलूक अपनी हस्ती को पहचान ले तो खुदा की मार्फत खुद ब खुद हासिल हो जाती है। फिर फरमाया कि बंदे को ऐसा वक्त ज़रूर निकालना चाहिए जिसमें अपनी मालिक के सिवा किसी पर नज़र ना उठे। फिर फरमाया कि अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों को तीन चीज़ें अता फरमाता है, अव्वल दरिया की तरह सखावत, दोम आफ्ताब की तरह रोशनी, सोम ज़मीन की तरह आजजी। के उलूम में एक ऐसा इल्म भी है जिससे आलिम वाकिफ नहीं, और जहद में एक ऐसा जहद है जिसको जाहिद भी नहीं जानते, और अल्लाह ताला जिसको मकबूलियत अता फरमाता है इस पर एक ऐसा फिरौन मुकर्रर कर देता है जो हम वक्त अजियत पहुंचाता रहे। फरमाया कि गुफ्तगू और आवाज़ो हरकत सब पर्दे के बाहर की चीज़ें हैं, लेकिन पर्दे में सिवाय हैबत और रोब और खामोशी के कुछ भी नहीं, और बंदे को जिस वक्त तक कुर्बे इलाही हासिल नहीं होता इस वक्त तक बातें बताता है, लेकिन जब हजूरी हासिल होती है तो सख्ता तारी हो जाता है। फरमाया कि आरिफ वो है जिसकी नज़र में हर बुराई अच्छाई में तब्दील हो जाए, और खुदा शनास जहन्नुम के लिए अजाब और ना खुदा शनास के लिए जहन्नुम अजाब है। लेकिन खुदा शनास की राहों में बहुत से वो लोग आते हैं जो रात को ईमान से खाली होकर पलट जाते हैं। फरमाया कि इंसानी ख्वाहिशात छोड़ देना दर हकीकत वासिल अल्लाह हो जाना है, और जो वासिले अल्लाह हो जाता है मखलूक इसके फरमाबरदार हो जाती है। फरमाया कि हज़रत मूसा और ईसा ने यह महसूस कर लिया कि उम्मत मुहम्मदी में ऐसे खुदा रसीदा भी हैं जो तहतुल सरा से लेकर अलल अलैजीन तक छाए हुए हैं, तो उन्होंने भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में शमूलियत की दुआ की। लेकिन इस कॉल से मुझे अपनी बरतरी मकसूद नहीं है। फरमाया कि अगर तुम्हारे सामने पूरी दुनिया की नेमतें भी पेश कर दी जाएं, जब भी मसरूर ना होना, और अगर अजियतें पहुँचें तो मायूस मत होना, क्योंकि जिसने लफ्ज़ कुन से तमाम आलिम बना दिया इसके कब्ज़ा कुदरत से कोई शय खारिज नहीं। फरमाया कि जो शख्स खुद के बेहतर और इबादत को मकबूल तसव्वुर करता है और अपने नफ्स को
बदतरीन नफूस में शुमार नहीं करता, इसका शुमार किसी भी जमात में नहीं होता। खुद शनासी, फरमाया कि खुद को अपने मर्तबा के मुताबिक ही जाहिर करना चाहिए, या जिस कदर खुद को जाहिर करता है वो मर्तबा हासिल करना चाहिए। फरमाया कि अशाक के लिए शौक ऐसी राजधानी है जिसमें तहते फिराक बिछा हुआ है, शमशीर हिजर रखी हुई है और वसल हिजर के आगोश में है, और शमशीर हिजर से हर वक्त हजारों सर काटे जा रहे हैं, लेकिन 7000 साल गुजर जाने के बाद भी शाखी विसाल को कोई भी हाथ ना लगा सका। भूख, फरमाया कि भूख एक ऐसा अब्र है जिससे रहमत की बारिश होती है। फरमाया कि जो अज़रुए तकब्बुर इशारों किनारों में गुफ्तगू करता है वो खुदा से दूर है, जो मखलूक की अज़ियत रसानी को बर्दाश्त करता है और मखलूक से खंदा पेशानी से पेश आता है, वो खुदा से बहुत नज़दीक है। ज़िक्र इलाही, फरमाया कि खुदा की याद का मफहूम अपने नफ्स को फरामोश कर देना है, और जो शख्स खुदा को खुदा के ज़रिया शनाख्त करता है वो जिंदा जावेद हो जाता है, लेकिन जो अपने नफ्स के ज़रिया खुदा को पहचानने की सही करता है वो फ़ानी है। फरमाया कि कल्ब आरिफ इस शमा की तरह है जो फानूस के अंदर से हर सिमत अपना नूर फैलाती रहती है, और जिसको ये मुकाम हासिल हो गया इसको तारीकी का ख़तरा नहीं रहता। फरमाया कि दो खसलतें मखलूक की तबाही का बायस बनती हैं, अव्वल किसी भी मखलूक का एहतराम न करना, दोम खालिक के एहसान को ठुकरा देना। नसीहत, आपके एक इरादतमंद ने सफ़र में जाने से कबल नसीहत करने की दरख्वास्त की, तो आपने फरमाया कि अगर तुम्हें किसी बुरी आदत से वास्ता पड़ जाए तो इसको अच्छी आदत में तब्दील करने की सही करना, और जब तुम्हें कोई कुछ देना चाहे तो पहले खुदा का शुक्र अदा करना बाद में देने वाले का, क्योंकि अल्लाह ही ने इश्क तुम पर मेहरबान किया है, और जब इब्तला में फंस जाओ तो इज्ज से काम लेना क्योंकि सब्र की तुम में ताकत नहीं। सवालात, जब आपसे जुहद की तारीफ पूछी गई तो फरमाया जुहद की कोई कदर कीमत नहीं है, और मैंने सिर्फ 3 यौम जुहद के आलम में गुजारे हैं, एक दिन अजल में, दूसरा आखिरत में, और तीसरा दिन वो है जो इन दोनों दिनों से अलहदा है। फिर निदा आई कि ए बाजीद, तेरी कुव्वत से बाहर है कि तू हमें बर्दाश्त कर सके। मैंने अर्ज किया कि मेरी भी यही ख्वाहिश है। निदाई कि तेरी ख्वाहिश पूरी हो गई। फरमाया कि मैं इस तरह राजी बिर रज़ा हूँ कि अगर किसी को अलल अलीजीन में और मुझको असफल साफलीन में डाल दिया जाए, जब भी अपनी मौजूदा हालत पर खुश रहूँगा। कुर्ब इलाही, फिर लोगों ने सवाल किया कि इंसान को मर्तबा कमाल किस वक्त हासिल होता है। फरमाया कि जब मखलूक से किनारा कश होकर अपने अयूब पर नज़र पड़ने लगे, तो इस वक्त कुर्ब इलाही भी हासिल होता है। फिर सवाल किया गया कि हमें तो जुहद व इबादत की तलकीन फरमाते हैं लेकिन खुद इस जानिब रागिब नहीं। आपने जवाब दिया कि अल्लाह ने जुहद व इबादत को मुझसे सलब कर लिया। फिर किसी ने पूछा कि खुदा तक रसाई किस तरह मुमकिन है। फरमाया कि ना तो दुनिया की जानिब नज़र उठाओ, ना इसकी बातें सुनो, और अहले दुनिया से खुद भी बात करना छोड़ दो। फिर लोगों ने अर्ज किया कि हमने आपके कलाम से बेहतर किसी बुजुर्ग का कलाम नहीं देखा। आपने फरमाया कि दूसरों के कलाम में अल्तबास होता है और मैं बगैर तलबीस की गुफ्तगू करता हूँ, क्योंकि दूसरे लोग तो हम कहते हैं और मैं तू ही तू कहता हूँ। किसी ने आपसे नसीहत करने की इस्तदा की तो फरमाया कि आसमान की जानिब देखो, ये बताओ कि इसका खालिक कौन है। इसने कहा कि खुदा ने तख्लीक फरमाया है। आपने फरमाया बस इससे डरते रहो क्योंकि वो तुम्हारे हर हाल से बाखबर है। फिर किसी ने पूछा कि तालिब बंदे सफरों सियाहत से क्यों खुश नहीं होते। फरमाया कि जब मकसूद अपनी जगह कायम है तो फिर इसको सफरों सियाहत में तलाश करना मुमकिन नहीं। फिर किसी ने सवाल किया कि कैसे बंदों की सोहबत में रहना चाहिए। फरमाया जो तुम्हारी अयादत करे, जो तुम्हारी खता माफ़ करता रहे और हक बात तुमसे कभी ना छुपाए। पूछा गया कि आप रात में नमाज क्यों नहीं पढ़ते। फरमाया कि मुझे आलिमुल मलकूत के चक्कर लगाने ही से फुर्सत नहीं मिलती, इसके अलावा लोगों की आनत करता रहता हूँ। सवाल हुआ कि आरिफ कौन है। फरमाया कि जो दुनिया में रहकर भी तुमसे दूर भागता है और ख्वाब में ना तो खुदा के सिवा किसी को देखे और ना किसी पर अपना राज जाहिर करे। पूछा गया कि अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर की भी वजाहत फरमा दीजिए। फरमाया कि दुनिया को छोड़ दो ताकि इन दोनों चीज़ों का किस्सा ही बाकी ना रहे। फरमाया कि बहरे मारफत में गर्क होकर अमर बिल मारूफ की शनाख्त होती है।
और बंदा नफ्स व मखलूक की आनत के बगैर ही कुर्ब इलाही हासिल कर लेता है। किसी ने पूछा कि आपको ये मरातब कैसे हासिल हुए, फरमाया कि मैंने वसाइल दुनियावी को जंजीर कनात में जकड़ कर और सिद्क के संदूक में बंद करके मायूसियों के दरिया में गर्क कर दिया। सवाल किया गया कि आपकी उम्र कितनी है, आपने फरमाया 4 साल, इसलिए कि मैं सिर्फ 4 साल से खुदा का मुशाहिदा कर रहा हूँ, इससे कबल 70 साल महज कैलो काल में गुजर गए जिनको उम्र में शुमार नहीं किया जा सकता। इज्जत। हज़रत अहमद खिजरुया ने आपसे कहा कि अभी तक मुझको मुकाम नहायत तक रसाई हासिल नहीं हो सकी। आपने फरमाया कि तुम इज्जत की इंतहा हासिल करने की फ़िक्र में हो और वो बारी ताला की सिफ्त है जिसको मखलूक हासिल कर ही नहीं सकती। फिर लोगों ने पूछा कि नमाज की सही तारीफ़ क्या है, फरमाया कि जिसका ज़रिया खुदा से मुलाकात हो सके, लेकिन इससे मुलाकात बहुत दुश्वार है। सवाल किया गया कि आप भूखे रहने की तारीफ क्यों करते हैं, फरमाया कि अगर फिरौन फाका कशी करता तो मैं तुम्हारा रब हूँ कहकर खुदाई का दावेदार ना होता। फरमाया कि मगरूर इसको कहते हैं जो दूसरों को कमतर तसव्वुर करे, और मगरूर को कभी मुआरफत हासिल नहीं हो सकती। फिर किसी ने अर्ज किया कि आपका पानी के ऊपर चलना बहुत बड़ी करामत है, फरमाया कि इसमें कोई करामत नहीं क्योंकि लकड़ी के छोटे छोटे टुकड़े भी पानी पर बहते हैं। लोगों ने अर्ज किया कि आप हवा में परवाज करके मक्का मौजमा सिर्फ एक शब में पहुंच जाते हैं, फरमाया कि ये भी कोई करामत नहीं क्योंकि मामूली परिंदे भी हवा में परवाज करते हैं और जादूगर लोग तो एक शब में तमाम दुनिया की सैर कर लेते हैं। लोगों ने मुजाहिदे के मुतालिक गौर किया तो फरमाया कि मैंने 100 साल की गोशा नशीनी के बाद भी खुद को एक गार में रहने वाली औरत की तरह पाया, और जिस वक्त मैंने दुनिया को खैरबाद कह दिया, खुदा ताला से मिल गया और खुदा से कहा कि मेरा तेरे सिवा कोई नहीं, और जब तक तू मेरा है सब कुछ मेरा है, और जब अल्लाह ने मेरे सिद्क का मुशाहिदा कर लिया तो मेरे नफ्स के अयूब दूर फरमा दिए। फरमाया कि मखलूक ने मजमू तौर पर खुदा को जितना याद किया है मैंने तनहा याद किया है, जिसकी वजह से खुदा ने भी मुझको याद किया और अपनी मार्फत से मुझको हयात नौ अता कर दी। फरमाया कि जिसको अतात खुदाबंदी की खिलत से नवाजा गया वो इस खिलत पर फरीफ्ता होकर रह गया, लेकिन मैंने खुदा से सवाए खुदा के कुछ तलब नहीं किया। फरमाया कि मुझे जब यह ख्याल आया कि खुदा को दोस्त रखता हूँ तो गौर करने के बाद मालूम हुआ कि मैं इसको दोस्त नहीं रखता बल्कि वो मुझे दोस्त रखता है। फरमाया कि दूसरे लोगों ने तो मुर्दों से इल्म हासिल किया है, लेकिन मैंने ऐसी जिंदा हस्ती से इल्म सीखा कि जिसको मौत ही नहीं है। फरमाया कि जब मैंने नफ्स को अल्लाह की जानिब रागिब करना चाहा और वो रागिब ना हुआ तो मैं इसको भी छोड़कर खुदा की हजूरी में पहुंच गया। फरमाया कि जब मुझे आसमान की सैर कराई गई और जब आलिमुल मलकूत मेरे मुशाहिदे में आ गया तो मुझे वहां से रजा और मोहब्बत हासिल हो गए। फरमाया कि मुझे ये मर्तबा इसलिए हासिल हुआ कि जिस उज्व को रजूए अल्लाह न पाया इससे किनारा कश होकर दूसरे उज्व से काम निकाला। फरमाया कि खुदा शनासी के बाद मैंने खुदा को अपने लिए काफ़ी समझा। फरमाया कि बहुत अरसा से नमाज में मुझे ख्याल आता है कि मेरा कल्ब मुशरिक है और इसको जिना की ज़रूरत है। फरमाया कि औरतें मुझसे इसलिए अफजल हैं कि वो माहवारी के बाद गुस्ल करके पाक हो जाती हैं, लेकिन मुझे तमाम उम्र गुस्ल करते बीत गई लेकिन पाकी हासिल ना हो सकी। फरमाया कि अगर पूरी ज़िंदगी में मुझसे एक नेक काम भी हो जाता तो खौफ ज़दा ना रहता। फरमाया कि अगर रोज़े महशर में यह सवाल किया जाए कि तूने फलां काम क्यों किया तो मैं इसको बेहतर तसव्वुर करता हूँ कि ये पूछा जाए कि तूने फलां काम क्यों ना किया। फरमाया कि अल्लाह मखलूक के भेदों से खूब वाकिफ़ है और हर भेद की जानिब नज़र डालकर फरमाता है कि मैं इसको अपनी मोहब्बत से खाली पाता हूँ लेकिन बायज़ीद के भेद को अपनी मोहब्बत में गर्क देखता हूँ। फरमाया कि मैंने ख्वाब देखा कि खुदा की तौहीद से ज़्यादा का तलबगार हूँ, लेकिन बेदारी के बाद मैंने अर्ज़ किया कि मुझे तेरी तौहीद से बढ़कर कुछ नहीं चाहिए। फरमाया कि अल्लाह ताला ने सवाल किया कि क्या ख्वाहिश रखते हो, मैंने अर्ज़ किया कि जो मेरे लायक हो। फरमाया कि खुद को छोड़कर चले आओ। फरमाया कि लोग मुझे अपने जैसा ख्याल करते हैं, हालांकि आलम गैब में मेरे औसाफ का मुशाहिदा कर लें तो मर जाएं, क्योंकि मैं एक ऐसे समंदर की तरह हूँ जिसकी गहराई की ना इब्तदा है ना इंतहा। अर्श की हकीकत के मुतालिक किसी ने आपसे सवाल किया तो फरमाया कि अर्श तो मैं खुद हूँ। फिर कुर्सी के मुतालिक पूछा तो आपने फरमाया कि कुर्सी भी
मैं खुद हूँ। और फिर कलम के मुतालिक भी यही फरमाया। इसके बाद साहिल ने कहा कि अल्लाह ताला के तो और भी बहुत से मुकर्रब बंदे हैं, मसलन हज़रत इब्राहिम, हज़रत मूसा और हजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस पर भी आपने यही फरमाया कि वो भी मैं ही हूँ। फिर साहिल ने मलाइका के लिए सवाल पूछा, तो जब भी यही फरमाया कि वो भी मैं ही हूँ। ये जवाब सुनकर जब वो खामोश हो गया तो आपने फरमाया कि हक में फनायत के बाद तमाम चीज़ों को अपनी ही हस्ती में जम पाता हूँ, इसलिए हक में सब चीज़ें मौजूद हैं। हज़रत बायजीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के मेराज की कैफियत। आप फरमाते हैं कि जिस वक्त मुझे तमाम मौजूदात से बेनियाज करके खुदा ने अपने नूर से मुनव्वर फरमाया और तमाम इसरार और रमूज से आगाही अता की, तो मैंने चश्मे यकीन के साथ खुदा ताला का मुशाहिदा किया और मुझे मालूम हुआ कि मेरा नूर इसके नूर के सामने तारीख है और मेरी अजमत इसकी बरतरी के सामने कतन बेहकीकत है, क्योंकि वो मुसफ़ा था और मेरे वजूद में किसाफत थी। और जब मैंने अपने नूर व अजमत के अंदर इसके नूर व अजमत को महसूस किया तो यह अंदाज़ा हो गया कि मेरी तमाम इबादत और रियाजत में इसी का हुक्म नाफज है। और जब मैंने इसकी वजह पूछी तो फरमाया कि जब तक हम काम करने की कुव्वत अता नहीं करते, इस वक्त तक तू कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि फ़ाइल हकीकी तो हम हैं और हमारे ही इरादे से तमाम चीज़ें ज़हूर पज़ीर होती हैं। और जब खुदा ने मेरी हस्ती को फना करके बका का मुकाम अता किया तो अपनी खुदी का मैंने बेहिजाबाना मुशाहिदा किया, गोया मैंने अल्लाह को अल्लाह के ज़रिया देखा और इसकी हकीकत में गुम होकर गूंगा बहरा और जाहिल बन गया। नफ्स की बरबरीत को दरमियान से फना करके एक अरसा वहाँ क़याम किया। फिर खुदा ने मुझको अलूम अजल्ली से आगाह फरमा कर ज़ुबान को अपने कर्म से गोयाई और आँखों को अपने नूर से नूर अता किया, जिसका ज़रिया मैंने हर शय में इसकी ज़ात को जलवा कर पाया और इसके इल्म से इल्म हासिल किया। फिर फरमाया गया कि मेरा वजूद सब के साथ भी है और सबसे जुदा भी, तुझे बिला वसाइल के तमाम वसाइल हासिल हैं। मैंने अर्ज़ किया कि मुझे इन चीज़ों से कोई दिलचस्पी नहीं, मुझे तेरे वजूद के बग़ैर अपना वजूद भी नापसंद है, बल्कि तेरे वजूद का अपने वजूद के बग़ैर भी क़याम चाहता हूँ। फरमाया कि शरीयत को छोड़कर हद एतदाल से निकल जा ताकि तेरी कोशिश हमारे लिए पसंदीदा हो। मैंने अर्ज़ किया कि मेरी तमन्ना तो यही है और मुझे ये भी इल्म है कि मेरी ज़ात नुक्स व ऐब से पाक है। फरमाया गया कि ये भेद तुझे कैसे मालूम हुआ। मैंने अर्ज़ किया कि मेरे इल्म का सबब तू बखूबी जानता है, क्योंकि तू ही मुहिब व मुहाब है। फिर उसने अपनी रजा से मुझे मुखातिब फरमा कर शर्फ अता किया और अपनी खुशनूदी पर मोहर तस्दीक सब्त कर दी और कल्ब की तारीकी और नफ्स की कसाफत को दूर कर दिया। इस वक्त मैंने महसूस किया कि मेरी हयात का ताल्लुक ज़ात खुदावंदी से है और मैं इसके फजल व करम में मलबूस हूँ। पूछा गया और क्या चाहता है। मैंने अर्ज किया तू सबसे जायद अलीम व करीम है, इसलिए तुझको ही तुझसे तलब करता हूँ, सिर्फ इतना कुर्ब अता करके माँ सिवा से निजात अता कर दे। इस तरह के कलाम के बाद मुझे ताज करामत अता करते हुए फरमाया कि तूने हक को देख लिया और पा लिया। मैंने अर्ज किया कि मैंने हक को हक के तवस्सुल से पाया और देखा। फिर मेरी हमदोसना के सिला में ऐसे पर अता किए गए जिनके ज़रिए मैदान इज़्ज़त में परवाज करते हुए कुदरत के सनाए का मुशाहिदा किया। खुदा ने अपनी कुव्वत व ज़ीनत से मुझे कुव्वत व ज़ीनत बख्शी और ताज करामत सर पर रख कर दर तौहीद खोल दिया और फरमाया कि अब तेरी रजा हमारी रजा होगी और तेरा कलाम कसाफतों से पाक होगा और तेरा हमारे औसाफ से वाबस्ता होने का किसी को इल्म भी ना हो सकेगा। इसके बाद मुझे असर नौ जिंदगी अता की गई और मुकम्मल आजमाइश के बाद दरियाफ्त किया गया कि मुल्क किसका है, हुक्म किसका है और साहिब इख्तियार कौन है। मैंने कहा कि तेरे सिवा किसी में ये औसाफ नहीं हो सकते। फिर जिस वक्त मुझे नजर कहर से देखा गया तो मेरी हस्ती फना हो गई और मैंने सब्र सुकून का पैराहन पहन लिया, जिसके बिना पर मुझे ये मरातब तफवीज़ किए गए। मेरे कल्बे तारीख में मुसर्रतों का एक ऐसा दरीचा खोला गया और लिसान तौहीद अता करके मेरे कल्ब को अपने नूर से मुनव्वर कर दिया और अपनी सनतों से आँखों को खैरा बना दिया। और अब मैं इसी की आनत से बात करता और चलता फिरता हूँ और इसी के कर्म से वो हयात मिली जिससे मौत का वजूद ही नहीं। फिर फरमाया गया कि मखलूक तेरे दीदार की मुतमन्नी है। मैंने कहा कि मैं तो तेरे सिवा किसी को भी देखना पसंद नहीं करता,
लेकिन अगर तेरी यही ख्वाहिश है कि मखलूक तेरा नज़ारा करे तो फिर मैं राजी बिर्रज़ा हूँ, लेकिन पहले मुझे वहदानियत से आरास्ता फरमा दे ताकि मखलूक मेरे अंदर तेरी वहदो हकीकत का मुशाहिदा कर सके और मेरा वजूद दरमियान से मुनक़ता हो जाए। फिर खुदा ताला ने मेरी ख्वाहिशात की तकमील के बाद मुझे तमाम आलिम के सामने पेश कर दिया और जैसे ही मैंने इसकी बारगाह के बाहर कदम रखा तो लग्ज़िश से गिर पड़ा, तो फौरन ये निदाई कि हमारे दोस्त को वापस ले आओ क्योंकि वह हमारे बगैर ना रह सकता है ना चल फिर सकता है। फिर हज़रत बायज़ीद ने फरमाया कि मैं 30 साल तक वहदानियत की फ़ज़ा में परवाज़ करता रहा और 30 साल फ़िज़ाए उलूहियत में उड़ता रहा और 30 साल तक फ़िज़ाए यक़तानियत में परवाज़ की और जब 90 साल मुकम्मल हो गए इस वक्त मैंने बायज़ीद को देखा और महसूस किया कि जो आलम नज़रों से गुजरा है वो बायज़ीद ही ने देखा है। फिर 4000 मरातब तय करने के बाद कमाली औलिया के दर्जा तक पहुंचा और जब ख़ुद को नबूवत के इब्तदाई दर्जा में देखा तो ये तसव्वुर कर लिया कि शायद इतना अजीम मर्तबा किसी को हासिल नहीं हुआ। गौर व फिक्र के बाद मालूम हुआ कि मेरा सर एक नबी के कदमों के नीचे है। इस वक्त मुझे महसूस हुआ कि विलायत की इंतहा नबूवत की इब्तदा हुआ करती है, लेकिन नबूवत की कोई इंतहा नहीं। इस मुकाम से जब मेरी रूह फरदौस और जहन्नुम और मलाइका के मुशाहदे के लिए रवाना हुई तो वहाँ अंबिया कराम से शर्फ़ नियाज हासिल हुआ और मैंने सलाम किया, लेकिन जिस वक्त मेरी रूह हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रूबरू पहुँची तो देखा कि आग के दरिया में एक रास्ता है और नूर के हज़ारों हिजाबात दरमियान में हायल हैं, जिसकी वजह से मेरी रूह दीदार सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महरूम रह गई और मुझ पर हैबत की वजह से गशी तारी हो गई। और जब होश आया तो मैंने दूर ही से हजूर की खिदमत में सलाम पेश किया और इस तरह मुझे कुर्ब खुदावंदी तो हासिल हुआ लेकिन इसके महबूब के कुर्ब तक रसाई हासिल ना हो सकी, क्योंकि ये अमर वाक़या है कि अल्लाह ताला तो हर बंदे के हमराह और करीब है और हर बंदा अपने मायार के मुताबिक इसका मुशाहिदा कर सकता है, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज्यारत इसी वक्त नसीब हो सकती है जब ला इलाहा इल्लल्लाह की मंजिल से गुजर जाए। और हम पहले भी जिक्र कर चुके हैं कि अल्लाह और इसके महबूब की राहें गो एक हैं, लेकिन ज़ियारत महबूब के लिए ताबे नज़ारा की ज़रूरत है। जिस तरह हजूर बूतराब के एक इरादत मंद ने अल्लाह ताला को देख लिया लेकिन बायज़ीद का हौसला ना हो सका, फिर हज़रत बायज़ीद ने फरमाया कि जो कुछ मैंने मुशाहिदा किया इससे यह अंदाज़ा हो गया कि जब तक खुदी का अजाला ना हो जाए खुदा का रास्ता मिलना मुहाल है। और जब मैंने सवाल किया कि मैं अपनी खुदी का अजाला किस तरह करूँ तो जवाब मिला कि यह मुकाम सिर्फ इत्तबाए नबवी से ही हासिल हो सकता है। हज़रत मुसन्निफ कहते हैं कि मुझे हैरत है कि जो बुजुर्गान दीन वक़ार नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस दर्जा बाखबर हों कि इनके अकवाल से लोग ऐसा मफहूम क्यों अखज़ कर लेते हैं जिसमें हजूर अकरम की तहकीर का पहलू निकलता हो। जैसा कि हज़रत बायज़ीद रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि क्या तमाम मखलूक क़यामत में हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलम के नीचे होगी, फरमाया कि कश्मिया कहता हूँ कि मेरे अलम के नीचे मखलूक के अलावा अम्बिया कराम भी होंगे, लेकिन लोगों ने यह मफहूम अखज़ कर लिया कि बायज़ीद ने ख़ुद को हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी ज़्यादा अफजल तसव्वुर कर लिया, लेकिन यह मफहूम समझना एक मुहमल सी बात है, बल्कि अमर वाकया यह है कि आपने अल्लाह ताला तक इस हद तक रसाई हासिल कर ली थी कि आपकी ज़ुबान खुदा की ज़बान बन चुकी थी और आपका कौल हकीकत में अल्लाह ताला का कौल था। और यह भी तस्लीम कर लेना चाहिए कि लवाई आज़म मिनलवाए मोहम्मद या सुबहानी मा आज़म शानी जैसे कलिमात आपकी ज़ुबान से निकले, लेकिन दर हकीकत खुदा ताला ने आपकी ज़ुबान से गुफ्तगू फरमाई। हज़रत बायज़ीद बस्तामी रहमतुल्लाह अलैह के मनाजात। आप अपनी मनाजात में ये कहा करते थे कि ए अल्लाह मेरे और अपने दरमियान दोई का हिजाब ख़त्म फरमा दे ताकि मैं तेरी ज़ात में फ़ना हो जाऊँ। ए अल्लाह जब तक मैं खुदी में मुबतला रहा सबसे अदना रहा, लेकिन जब तेरी मौयत नसीब हुई इस वक्त मैं सबसे आला व बरतर हो गया। अल्लाह फ़िक्र फ़ाका से तेरा कुर्ब हासिल हुआ है और तेरे अल्ताफ़ करीमाना ने मेरे फ़क्र फ़ाका को नेस्तो नाबूद कर दिया। ए अल्लाह मैं इल्म व ज़ुहद नहीं चाहता, अपने रमूज मुझ पर आशिकार फरमा दे। ए अल्लाह तेरे ही फजल ने मुझे मुझसे रूशनास किया और इसलिए मैं तुझ पर नाज करता हूँ। ए अल्लाह कल्ब के लिए बेहतरीन शय तेरा इल्हाम और गैब की राहों में सबसे अफजल तेरा नूर है और सबसे उम्दा है वो हालत जिसका इनकशाफ मखलूक के लिए दुश्वार है और बेहतरीन है वो ज़बान जो तेरा वस्फ बयान करने से कासिर रहे।
क्योंकि इंसान अगर तेरा औसाफ बयान करना चाहे तो पूरी ज़िंदगी में तेरे औसाफ का मामूली सा हिस्सा भी बयान नहीं कर सकता। ऐ अल्लाह, ये बात ताज्जुब खेज नहीं कि मैं तुझको अपना दोस्त तसव्वुर करता हूँ, बल्कि हैरत अंगेज़ ये है कि तू मुझको अपना दोस्त समझता है, क्योंकि मुख्तार कुल और साहिब कुव्वत है और मैं एक कमज़ोर और मोहताज बंदा हूँ। ऐ अल्लाह, मैं तुझसे खौफजदा रहता था, लेकिन तूने अपने करम से मेरा खौफ दूर कर दिया, जिसकी वजह से मैं हमा औकात मसरूर व शादमा रहता हूँ, और तूने मुझे अपने बारगाह में बारियाब फरमाया, जिसका मैं किसी तरह भी शुक्र अदा नहीं कर सकता। ऐ अल्लाह, मैं अपनी इबादत और रियाजत पर नाजा नहीं हूँ, बल्कि ये बात काबिल फ़ख्र है कि तूने अपने अहकाम की बजा आवरी के लिए कुव्वत व ताअत अता करके खिलअत बुजुर्गी से सरफराज फरमाया। ऐ अल्लाह, मेरा शुमार तू इन आतिश परस्तों में कर ले जो 70 साल आतिश परस्ती में मुबतला रहे और आखिरी उम्र में सहराए गुमराही में निकल कर वादिय हिदायत में पहुँचे और इस्लाम में दाखिल होकर इन में तेरा नाम लेने का ज़ौक पैदा हो गया। ऐ अल्लाह, ना तुझे किसी सबब की हाजत है और ना कबूलियत के लिए किसी इबादत की, और ना तेरे यहाँ की यह रस्म है कि कसरत गुनाह की बिना पर गुनहगारों को किसी तरह मुआफ़ ही ना करे, बल्कि तुझे कुल्ली इख्तियार है कि जिसको चाहे मुआफ़ करके अपने क़ुर्ब से नवाज दे। ऐ अल्लाह, गो मैंने अपने नज़दीक बहुत ही नेक काम अंजाम दिए, लेकिन वो तेरी बारगाह में कबूलियत के हरगिज़ काबिल नहीं, लिहाजा इनको नज़रअंदाज फरमा कर सिर्फ अपने रहम व करम से मेरी मग़फ़िरत फरमा दे। आप हम औक़ात अल्लाह अल्लाह का विरद जारी रखते और आलम नज़ा में भी आपकी ज़ुबान पर अल्लाह ही का नाम था, और मौत से कबल आपने फरमाया कि ए अल्लाह, मैं दुनिया में बर बनाए गफलत तेरी इबादत से महरूम रहा और अब आखिरी वक्त में भी तेरी इबादत से गाफिल हूँ, इसके बावजूद भी तेरी रहमत का मुतमन्नी हूँ। ये कलिमात ज़ुबान पर थे कि रूह मुबारक अलल अलीजीन की जानिब परवाज़ कर गई। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, इसी ने ख्वाब में देखकर आपसे सवाल किया कि तसव्वुफ़ का क्या मफहूम है। फरमाया कि राहतों को छोड़कर मुशक्क़तें बर्दाश्त करने का नाम ही तसव्वुफ़ है। जब शेख अबू सईद और अबू अल खैर आपकी ज़ियारत के लिए हाजिर हुए तो कुछ देर क़याम करके चलते वक्त फरमाया कि ये वो ठिकाना है जहाँ खोई हुई चीज़ मिल जाती है।